Hello, hello, Asmi. Am I audible to you? So today we are continuing with the topic world history, Hana. So yesterday and before that we were continuing world history topic. As we discussed last time, there are three components of the world history. Asmi, am I audible to you? Are you there? Meri awaaz aa rahi hai kya? So ask me, you were absent for so many days. What happened? Busy in the prelims examination or something else? Are you good? Ask me, did you watch all the recorded videos? What about notes and all? Have you seen the notes also? Half. कोई doubt है उसमें जितना देखा अभी तक? Any doubt till now? So how will you manage yourself, Mansi? अगर आप sorry, ask me, अगर आप class नहीं ले रहे हैं, तो how are you thinking to manage this? Like if there are any doubts in any of the questions, so how will you manage the doubt? Can you tell me? Are you there? I'm asking that if there are any questions, so how are you going to approach me for the questions? You take an appointment, okay? We can discuss on Saturday. Ask me if you are free. You can take an appointment along with Mansi also, and then we can discuss your doubts. है ना अगले हफ्ते जब भी हो, so आप बताना, and then notes तो सारा है, compilation notes I will share with you. So इस chapter में ask me, आपने अगर video देखा होगा, तो there are three theme of this chapter. Hello Mansi, इस chapter में तीन theme है. एक first world war था, second inter year wars. Interphase मतलब 1919 to 1939, and then we have the World War II. Okay, so today we are supposed to start World War II. Before that, I was discussing one question, Mansi. Do you remember yesterday that you were unable to understand Sino-Japanese War? है ना? तो let us discuss about this Sino-Japanese War and that question that Mansi was unable to understand yesterday. And then after that, we will start our topic, the remaining part of the Second World War, and then we will start the chapter 8 also, and after we will start one by one like this one. Okay, so let us see. Yesterday we were seeing this question on the Japan. Okay, we were seeing this one. Trace the distinct phases of Sino-Japanese War. Assess its political, economic, and cultural impact of China, both occupied and free. Okay, here they are asking about the different phases of the war. के बारे में पूछ रहे हैं that what is the different phases of war. So in this question, we are the question that is this one. In this question, we have to write that first of all, the war happened in the 1894 to 95 ये लिखेंगे. Then in 1932 Manchuria was captured. Okay, in 1932 Manchuria was captured. So we will write about this one, that how Manchuria was captured in 1932. Then a clash will happen after 1937, and then from 1939 to 1945. When the World War II was going on, then the World War II was going on. We will discuss that. Then here we will write about political, economic, and cultural impact of China that is mentioned in the notes. So what we will write about,
हाउ दिस थिंग मान से आप नहीं थे अभी मैं आपको बताता हूँ. वी विल स्टार्ट फ्रॉम द 1894-95 द फाइट बिटवीन चाइना एंड जापान. देन जापान कैप्चर ऑफ मंचूरिया इन 1932. देन 1937, 1939 एंड 1945 के बीच में हाउ चाइना वॉज स्ट्रगलिंग against Japan, because Japan was a very powerful nation and China was struggling from here. Okay, so we will write about these things in this topic, and then we will able to write about the phase. So in one paragraph we will write about how Japan become powerful, how Japan captured some portion of China, how Japan has defeated China, then how Manchuria was captured in 1932, then how China and Japan relation was there, especially during the World War II, है ना? As these things mentions in the notes also, ठीक है? तो हम इसके बारे में लिखेंगे, and then we will write about that what is the other impact, है ना? दूसरा impact क्या है? What is the impact of the Chinese-Japanese war? The impact के बारे में बात करेंगे. तो सबसे पहले cultural impact. So when we discuss about the political impact, see political impact in China. Before the World War, before China become, इसमें दो सवाल पूछ रहे हैं ना, impact on China, both occupied and free, both occupied. Occupied मतलब क्या है मानसी? Occupied means when the major portion of China was under the control of Japan, ये occupied हो गया. और free मतलब when China become free in especially after World War II. ये दोनों पूछ रहा है, ठीक है? तो दोनों region में क्या impact है? तो सबसे पहले political में आते हैं. So ask me or Mansi, can you guess what may be the impact? Do you remember? Due to the Chinese occupation of Manchuria and other portion of China by Japan, both the party were blaming each other. KMT was in power, so it was mostly blamed by the CCP, Chinese Communist Party, that this is failure. Hai na? So politically, China was divided into free and occupied regions, each with its own government. Dono regions tha, hai na? Free China was further divided into the nationalist government led by KMT and Chunking and the communist government led in the Yunnan. We have the Yunnan and Chunking regions, isme tha important. So occupied China consisted of territories ruled by Japan, Manchuria tha, जहाँ पे पपेट टूलर रूल करते थे, ठीक है? और जैसे जेनडिन, नैनकिंग, ये सब जगह जगह है, इन सब जगह पे दीज पीपल पर रूलिंग ओवर चाइना, है ना? दीज ऑल थिंग्स आर मेंशन इन द नोट्स. सो एक पॉलिटिकली हुआ, द वन रीजन इज ऑक्युपाइड बाय जापान, वन रीजन इज फ्री, है ना? एक ऑक्युपाइड है, एक फ्री है. सो पॉलिटिकल इम्पैक्ट बहुत बड़ा इम्पैक्ट था, ठीक है? ये सबसे इम्पोर्टेंट, दिस प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द विनिंग ऑफ द कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया in 1940, this is the winning of the Chinese Communist Party in 1949, political war. Economically, it will devastate them. Japan occupation severely disrupted Chinese economy, है ना? Okay, समझ नहीं आ रहा है. ओके मानसी, मानसी इस क्वेश्चन पूछ रहा है, trace the distinct phases of the Sino-Japanese war. Sino-Japanese war कब से start होता है? 1894 to 95. So we will write about 1894 to 95 first. Then we will write about 1932 capture of Manchuria. Capture of Manchuria. Okay. Then World War II. World War. This is the three phases, Mansingh. Pahla phase mein kya hua? China was defeated by Japan in 1894-95. Second phase mein 1932, Manchuria was captured by China. Manchuria was captured by Japan from China. And then other regions was also captured. And other regions bhi captured ho gaye, theek hai? Then World War II mein Japan more become powerful and they capture more and more. So one paragraph we will write about this one. This is the phase. Three phase mein hum divide karenge. Aur kai baar hum 4-5 phase mein bhi divide karte hain. Then we will divide the phases. Okay. Isko further phase mein bhi divide kar sakte hain. But we will divide only three phases. Okay. Then we will write about the political impact. Sabse bada point hamara hoga yahan pe. That what is the political impact of these people? What is the political impact? So when we discuss about political impact, the first things will happen that there are two types of China. One is a free China. One is a occupied China. Occupied China. Occupied means Japan has captured major portions. So we will read about the free China
जो था फिर दो चाइना था, फ्री चाइना जो थे दो ग्रुप में बटे हुए थे, केएमटी एंड सीसीपी। केएमटी पीपल वाज रूलिंग स्पेशली इन द चंकिंग रीजन। मानसी एक चंकिंग एक जगह है, केएमटी पीपल वाज मोस्टली रूलिंग इन द चंकिंग रीजन ऑफ चाइना। केएमटी वाज रूलिंग इन द चंकिंग रीजन ऑफ चाइना ओके, वेयर एज कम्युनिस्ट पीपल सीसीपी वाज रूलिंग इन द यूनान रीजन ऑफ चाइना। यूनान में रूल कर रहे थे, यूनान अदर रीजन इज सो दीज आर द टू टाइप्स ऑफ रूल है ना। हु इज साइनो? साइनो कौन है नहीं पता। साइनो साइनो मतलब होता है चाइनीज ओके। जैसे इंडिया, इंडिया को इंडियन बोलते हैं ना मानसी, इंडिया को इंडो बोलते हैं ना, इंडो याद है, इंडिया इज इंडो। इन द सेम वे चाइना इज साइनो, चाइना को साइनो बोलते हैं, समझ में आया मानसी। जैसे ब्रिटिश को एंग्लो बोलते हैं, ब्रिटिश आर एंग्लो, इंडिया इज इंडो है ना, सेम वे चाइना इज साइनो। मानसी समझ में आया साइनो कौन है? तो पॉलिटिकल रीजन समझ में आया। सो दिस इज द वे, देयर आर टू टाइप्स ऑफ चाइना, वन इज अ फ्री, वन इज ऑक्युपाइड, एंड देन वी विल राइट अबाउट वंस चाइना बिकम इंडिपेंडेंट फाइनली एंड द सिविल वॉर कंप्लीटेड, देन व्हाट हैड हैपेंड इन चाइना इज दैट द कम्युनिस्ट पार्टी, द चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी फॉर्म देयर रिपब्लिकन गवर्नमेंट इन 1949, जो सिविल वॉर हमने पढ़ा था चाइना में, ठीक है। तो हम पॉलिटिकल लिखेंगे, इकोनॉमिकली पॉइंट में हम लिखेंगे that Japanese occupation completely disrupted Chinese economy, their industries, their things, their resources were drain of wealth happened है ना, सारे resources Japan लेके चले गए है ना, there were the labor camps वगैरह थे, the people, the Chinese people were mostly forced by the Japanese people for the labor service है ना, in free China मतलब ये तो occupied China में था, in the free China economy was crippled as Japanese forced control the coastal line. Japan ने पूरे चाइना के coastal line को control कर लिया था. So China was getting free financially. So occupied China में भी problem थी और free China में भी problem थी यहाँ पे, ठीक है? Free China had also the problems, okay? ते लोग इंडिया पे dependent थे, इंडिया में बहुत सारी problems हुआ. अगर आप culturally बात करें तो इनिशियली जापानीज ऑक्यूपेशन लेड द वीकनिंग ऑफ द ट्रेडिशनल चाइनीज सिस्टम, याद है ना मानसी, चाइनीज पीपल वॉन्टेड टू हैव मॉडर्निटी, पर वो ट्रेडिशन के साथ मॉडर्निटी रहना चाहते थे। दिस पीपल वांटेड टू बी मॉडर्न अलोंग विद देयर ओन ट्रेडिशंस, बट जापानीज पीपल हैड इम्पोज देयर ट्रेडिशन अपॉन द चाइनीज पीपल, इम्पोज किया कई सारे सेंस नेशनलिटी आइडेंटिटी को बताया, एंड पार्टिकुलरली इनके जो कम्युनिस्ट पार्टी के जो आइडियोलॉजी था, पार्टिकुलरली द आइडियोलॉजी ऑफ द कम्युनिस्ट पार्टी वॉज अप्रूव्ड बिकॉज द जापानीज वर हु, जापानीज वर द फासिस्ट पार्टी, याद है ना, फासिस्ट पार्टी थे। तो इसी तरह हम इस पॉइंट को हम लिखते हैं, हाफ आंसर होगा फेजेस एंड हाफ आंसर विल बी पॉलिटिकल इकोनॉमिक एंड कल्चरल, एंड देन वी विल एब टू कंप्लीट दिस आंसर ओके। मानसी एक क्वेश्चन समझ में आया आप? डिड यू अंडरस्टैंड? आस्क मी, आई होप यू अंडरस्टूड द क्वेश्चन। एक बार नोट्स जो है एक बार वो भी पढ़ लेना ओके मानसी। तो नाउ लेट अस स्टार्ट वर्ल्ड वॉर टू। वर्ल्ड वॉर टू हम समझते हैं, वर्ल्ड वॉर टू का क्या रीजन है, क्या पर्पस है इन सब। अच्छा क्वेश्चन नहीं समझ में आया मानसी? ओके ट्राई करना, आपने से ट्राई करो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है पढ़ो पहले, इफ यू आर अनेबल टू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल आप मुझे बताइए मेरी आवाज आ रही है आपके पास, सही से आप सुन पा रहे हो मुझे? इस क्वेश्चन में दो बात करनी है मानसी। पहला पूछ रहे हैं व्हाट इज द डिफरेंट फेजेस ऑफ द साइनो जापानीज वार, जापान और चाइना में जो वार चल रही है उसमें क्या फेज है। मैंने बोला तीन तरह से फाइट हुई है, तीन तौर पे, तीन टाइम पे फाइट हुई है। फाइट वन हैपेंड इन 1894-95, फाइट टू 1932 व्हेन मंचूरिया वाज कैप्चर, ठीक है। फाइट थ्री वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे, when the region like Nanking and other coastal areas was captured by Japan, ये phases हैं। मानसी ये point समझ में आया?
This is the phase. Can you tell me? This is the phase, okay? So our 40% answer of this question will be on phase. That the struggle happened between the China and Japan, and then Japan was able to defeat all the time. In three fights, Japan has defeated China. पहले बैकग्राउंड वगैरह ये है कि चाइनीज पीपल वर नॉट चाइनीज को थे मेन बैकग्राउंड है जापान बिकम इंडस्ट्रियलाइज फर्स्ट वार का बैकग्राउंड है जापान बिकम इंडस्ट्रियलाइज इट बिकम पावरफुल चाइना वाज नॉट सो मच पावरफुल चाइना में बहुत सारे बिलियन हुआ चाइना पीपल वांटेड टू ओवरथ्रो फॉरेन रूल फॉरेन जितने भी ट्रेड थे उसको ओवरथ्रो करना चाहता था फर्स्ट टाइम में na that is why japan attacked and defeated them first time in the second 1932 japan mein military rule aa gaya general tojo become to japan was a fascist country and china mein communism aa raha tha to china was a developing communist country that is why japanese people attacked the first background a hai mansik to we will write about this concept hum iske bare mein likhenge then we will write about what is the impact kya hai कम्युनिस्ट का क्या मतलब है बताओ व्हाट डू यू मीन बाय कम्युनिस्ट हियर कम्युनिस्ट कहाँ आए बताओ हाँ ये हमने कितना पढ़ाया है मानसी चाइना में कम्युनिस्ट नहीं थे चाइना में ड्यू रिमेंबर माओ कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना जापान वाज नॉट कम्युनिस्ट चाइना वाज कम्युनिस्ट दैट इज वाई जापान वाज फासिस्ट and japan wanted to attack on there is a wide differences and enmity between communism and fascism na so you already know na china was communist yes to china was a china mein kya develop ho raha tha communist party of chinese communist party was developing under the mao and japan was fascist so main takkar dabav pe hai and a main point that they wanted to capture more and more region do you remember na italy capture abyssinia Germany captured many such regions. So there is a fight between fascism and communism. Fascism, communism, में fight चल रही है. This is the main reason behind the attack of Manchuria. And last में Japan wanted to more and more colonies. Japan अपने आप को colony ढूंढ रहा था. क्यों? Because Japan was so much industrialized by this time. Japan become so much industrialized by this time. That is why they were doing. ओके आप अभी तक ये समझे नहीं हो मानसी डिफरेंस बिटवीन फासिज्म और कम्युनिज्म याद है पिछले क्लास में मैंने बताया था फासिस्ट पीपल आर आल्सो सोशलिस्ट पीपल बट फासिस्ट पीपल फोकस मोर ऑन द राइट विंग की बात करते हैं इफ देयर इज अ सिंबल जैसे ये सेंटर है दिस इज अ सेंटर तो दिस इज लेफ्ट दिस इज राइट लेफ्ट वाले लोग जो होते हैं कम्युनिस्ट होते हैं लेफ्टिस्ट पीपल आर कम्युनिस्ट राइटिस्ट पीपल आर मोस्टली फासिस्ट दे आर ऑर्थोडॉक्स दे आर लिबरल दे बिलीव इन द प्राइवेट प्रॉपर्टी दे बिलीव इन द प्राइवेट प्रॉपर्टी दे बिलीव इन द पब्लिक ओनरशिप मानसी ये टॉपिक तो हमने बहुत डिटेल में समझा है इसको डू यू रिमेम्बर व्हेन वी वर डूइंग चैप्टर 1 चैप्टर 2 कार्ल मार्क्स फासिज्म तो अगर आप रिवाइज नहीं करोगे तो ये तो बहुत प्रॉब्लम होगी आपको समझने में फिर फासिज्म नाजिज्म याद है फासिज्म कम्युनिज्म एंड फासिज्म हम मॉडर्न इंडिया कर रहे थे फिर भी हम समझे थे डिफरेंस नहीं पता था जो याद है मैंने बोला था फ्रेंच रिवोल्यूशन हुआ फिर फ्रेंच रिवोल्यूशन के बाद लेफ्ट राइट कॉन्सेप्ट आया याद है एंड देन फासिज्म पीपल विल बी मोर ऑन प्राइवेट ट्रेड की बात करेंगे दे विल बी मोर एंड मोर ऑर्थोडॉक्स पीपल है ना दे विल बिलीव इन द रेस राइट एंड द कम्युनिज्म पीपल बिलीव्स इन द प्राइवेट नॉट प्राइवेट दे बिलीव्स इन द कम्युनल ओनरशिप ऑफ लैंड मतलब कम्युनिटी के पास लैंड होना चाहिए दिस पीपल बिलीव्स इन द वर्कर्स राइट वेयर आर फासिस्ट पीपल बिलीव्स इन द स्टेट है ना फासिस्ट लोग स्टेट को बढ़ाएगा फासिस्ट के लिए सबसे बड़ा चीज स्टेट होगा और कम्युनिज्म के लिए सबसे बड़ा चीज क्या होगा वर्कर्स होंगे है ना दिस इज अ मेन डिफरेंस मानसी है ना तो इसके बाद इस क्वेश्चन को हम आधा लिखेंगे देन वी विल राइट अबाउट पॉलिटिकल है ना वी विल राइट अबाउट
पॉलिटिकल क्या था, तो फ्री कंट्री जो था चाइना का और ऑक्यूपाइड था, फ्री में कौन है, चनकिंग। मानसी चाइना में बहुत सारे प्रोविंसेस है ना, चनकिंग वाज अ मेजर सेंटर। तो चनकिंग प्रोविंस इन चाइना इन द बिफोर वर्ल्ड वॉर टू वाज रूल्ड बाय केएमटी, केएमटी पार्टी वहां पे पावरफुल थी, ठीक है। और यूनान जो यूनान यू वाई यू डबल एन ए एन, यूनान इज अ प्रोविंस इन चाइना दैट वाज रूल्ड बाय सीसीपी, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी रूल कर रही थी, ठीक है। जबकि ऑक्यूपाइड जो चाइना था, ऑक्यूपाइड चाइना में जापान डायरेक्टली रूल कर रहा था मंचूरिया और नैनकिंग में, है ना। दिस इज अ पॉलिटिकल इंपैक्ट ऑफ जापानीज अटैक ऑन चाइना, ये पॉलिटिकल हो गया। इकोनॉमिक में क्या होगा, जो ऑक्यूपाइड था वो तो एक्सप्लॉइटेड ही था, जो ऑक्यूपाइड रीजन नहीं था उसमें भी ट्रेड सही से नहीं हो रही थी, बिकॉज कोस्टल एरियाज, बिकॉज द कोस्टल एरियाज वर मोस्टली कैप्चर बाई जापानीज, है ना। कोस्टल तो ट्रेड सही से हो नहीं पा रही थी। कल्चरल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि इनके जो लोकल कल्चर और कस्टम है उसको जापानीज ने कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की। दीज आर द मेजर थिंग्स वी विल राइट हियर एंड हमारा आंसर बहुत अच्छा से इस पर हो जाएगा, ठीक है। तो हम दो पार्ट में आंसर लिखेंगे, एक पार्ट फेज होगा और दूसरी पार्ट में पॉलिटिकल इकोनॉमिक एंड कल्चरल लिखेंगे दो दो लाइन में, एंड वी विल बी एबल टू राइट अ वेरी गुड आंसर ऑन दिस टॉपिक, है ना। Why Japan only attack China? तो चाइना पे कौन अटैक करेगा, एशिया में सबसे बड़ा पावरफुल कौन देश था मानसी, who was most powerful country in the Asia? Only China, only Japan ना, do you remember? एशिया में सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन कहाँ पे आया, जापान में आया। जापान वॉज द ओनली कंट्री हु वॉज वेरी पावरफुल, डू यू रिमेम्बर ना, जापान वॉज द ओनली कंट्री। फासिज्म एशिया में सबसे पहले कहाँ आया, जापान में आया। सो सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन, सबसे पहले फासिज्म, सबसे ज्यादा पावरफुल देश कौन था एशिया में, जापान था। एंड जापान वाज नेवर टू एशिया, इंडिया वाज नॉट पावरफुल ना, इंडिया तो अटैक, इंडिया तो खुद ही कॉलोनाइज था। और जितने भी साउथ ईस्ट एशिया में कंट्रीज है, ऑल द कंट्री वर कॉलोनाइज्ड बाय ब्रिटेन, फ्रांस एंड जर्मनी, पोर्टुगल्स, ओके, दैट इज वाई दे अटैक। एंड रशिया वाज नॉट पावरफुल बाय दिस टाइम, है ना, रशिया उतनी पावरफुल हो नहीं पाई थी, इसीलिए जापान ने अटैक किया, ठीक है। वाई जापान ओनली, गॉट द पॉइंट, डाउट क्लियर हुआ, कुछ और सवाल है आपका, एनी क्वेश्चंस नाउ, आस्क मी, क्लियर, ठीक है। क्या समझ में नहीं आया मानसी बताओ, आई विल एक्सप्लेन यू अगेन। मानसी मतलब आपने पढ़ा नहीं, नोट स्पीड से है, यू आर नॉट रीडिंग नोट्स। तो ऑनलाइन पढ़ लीजिए, प्रिंट कहीं और से ले लीजिए, है ना। आप नोट्स पढ़ेंगे तब तो टैकल कर पाएंगे ना सब चीज, बट इट्स ओके, जो नहीं समझ में आया नोट कर लो, आई विल रीडिस्कस इट। सिंपली बात बता रहा हूँ मानसी, जरा अगर आप ये टॉपिक नहीं समझोगे तो अगला टॉपिक भी समझ में नहीं आएगा आपको, फिर इफ यू विल नॉट अंडरस्टैंड दिस टॉपिक देन हाउ विल यू अंडरस्टैंड। मानसी अभी जो जिस दौर में चल रहे हैं, पूरा वर्ल्ड दो आइडियोलॉजी में डिवाइडेड है ना, द होल आइडियोलॉजी, द होल आइडियोलॉजी इज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट, पूरी आइडियोलॉजी दो पार्ट में डिवाइडेड है। तीन तरह की आइडियोलॉजी अभी चल रही है आसमी, है ना आसमी मानसी, देर आर थ्री टाइप्स ऑफ आइडियोलॉजी गोइंग ऑन बाई दिस टाइम 1930s में। एक आइडियोलॉजी जो 1930s में चल रहा है, 1930s में देर आर थ्री टाइप्स ऑफ आइडियोलॉजीज आर गोइंग ऑन। कैन यू टेल मी द नेम ऑफ दिस आइडियोलॉजी मानसी आसमी, तीन आइडियोलॉजी का नाम बताओ जो इसमें चल रहा है, देर आर थ्री टाइप्स ऑफ आइडियोलॉजी आर गोइंग ऑन जिसके वजह से वर्ल्ड वॉर टू हुआ, ठीक है, ओके, ठीक है। एक तो कैपिटलिस्ट था, दूसरा कम्युनिस्ट था, तीसरा कौन है, सोशलिस्ट तो बड़े नहीं होंगे, सोशलिस्ट पीपल आर नॉट सो मच कैप्ट, या यस मानसी यू आर राइट, है ना, तो मानसी आस्क मी यू आर राइट। तो सबसे पहले एक हो गया कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट का सबसे बड़ा एग्जाम्पल कौन है, रशिया, ठीक है। दूसरा कौन था, कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट का सबसे बड़ा एग्जाम्पल कौन है, टेल मी अ कंट्री नेम, दो तीन देश का नाम बताओ, हु आर द सब प्रोमोटर ऑफ कैपिटलिस्ट बाय दिस टाइम, यस यूएसए, ब्रिटेन एंड फ्रांस, ये तीन थे।
एंड देन थर्ड इज अ फासिस्ट. इसका एग्जांपल क्या है? टेल मी द फोर्थ कंट्री हु आर फासिस्ट कंट्री बाय दिस टाइम. ओके, इटली, जापान, स्पेन, ऑल राइट, एंड देन द लास्ट वन है ना, जो सबसे बड़ा था जर्मनी. जर्मनी विल बी द मोस्ट इंपोर्टेंट है ना, जर्मनी, इटली, जापान एंड स्पेन. वेरी नाइस है ना. तो चलो आपने पढ़ा, तो जर्मनी, इटली, जापान सबसे इंपोर्टेंट है, ठीक है. सो व्हाट विल हैपन सिंस ऑन, डू यू रिमेंबर स्पेनिश सिविल वार याद है? स्पेनिश सिविल वार में कितने ग्रुप थे बताओ? इन द स्पेनिश सिविल वार देर आर टू ग्रुप्स है ना. एक था रिपब्लिकन गवर्नमेंट, वन वाज अ रिपब्लिकन गवर्नमेंट, और दूसरा था रेबल ग्रुप. रेबल ग्रुप, टेल मी रिपब्लिकन गवर्नमेंट को कौन कौन से देश सपोर्ट कर रहा था? विच कंट्री वर सपोर्टिंग द रिपब्लिकन ग्रुप एंड विच कंट्री, टेल मी फर्स्ट, विच कंट्री वर सपोर्टिंग द रिपब्लिकन ग्रुप. आसमी, आपने सिविल वार पढ़ा क्या? नहीं पढ़ा ऐसा, आई होप आपने देखा नहीं होगा वीडियो शायद. ओके, इट्स ओके. मानसी, डू यू रिमेंबर देयर आर टू ग्रुप्स इन द स्पेन ना? दिस ऑल थिंग्स विल हेल्प अस इन द वर्ल्ड वार वन. इसमें वर्ल्ड वार वन में सब चीज हेल्प करने जा रहा है. ओके, यूएसए, नहीं यूएसए यहाँ पे नहीं रहेगा आसमी. यूएसए इज साइड लाइन, बिकॉज क्या हुआ था, ये सिविल वार 1936 में चल रही थी. और बट मानसी, मैंने आपको पढ़ाया तो था ये स्पेनिश सिविल वार कल, यू रिमेम्बर, आई वाज डिस्कसिंग ना विद यू, तो डिटेल में बताया था आपको. बट इट्स ओके, आप फिर से एक बार पढ़ लेना. तो इसमें क्या होता है, यूएसए, आसमी, यूएसए विल बी साइड लाइन बिकॉज वर्ल्ड वार वन के बाद डिप्रेशन आया 1929, सो ही विल नॉट इंटरफेयर. सो देर आर टू थ्री कंट्रीज जो वर सपोर्टिंग देम. एक तो रेबेल ग्रुप को सपोर्ट करने वाले थे इटली एंड जर्मनी, ओके, एंड देन रिपब्लिकन गवर्नमेंट वाज सपोर्टेड बाय यूएसएसआर, ब्रिटेन एंड फ्रांस, जो हमने कल डिटेल में पढ़ा था सिविल वार में, स्पेनिश सिविल वार में. तो अब क्या होगा, जब वर्ल्ड वार टू होगा, अब ये समझो आसमी एंड मानसी, कम्युनिस्ट एंड कैपिटलिस्ट आर एनिमी टू ईच अदर. समझ में आ रहा है ना, कम्युनिस्ट एंड कैपिटलिस्ट आर एनिमी टू ईच अदर. ओके, so what will happen, capitalist country like Britain and France will never try to unite with communist. So capitalist log communist ke sath kabhi bhi alliance nahi karna cha rahe the, hai na. Let me make you understand, taki world war 2 aapke samajh mein bahut acche se aa jaye. So what will happen here, but going to happen with us, we have the countries, है ना. तो suppose तीन ideology थी यहाँ पे, there are three types of ideology. Country का नाम लिखते हैं पहले, one is a Britain, then we have France, then we have USA, okay, Russia, China, Germany, इटली, जापान, स्पेन. ओके, इसमें क्या हो रहा है, इन ऑल ऑफ दिस कंट्री व्हाट वाज हैपनिंग इन द 1930s, रशिया एंड चाइना, रशिया वाज मोस्टली इन्फ्लुएंस एंड चाइना वाज इन्फ्लुएंस फ्रॉम कम्युनिज्म. ये दोनों से दोनों कम्युनिज्म से इन्फ्लुएंस थे. ओके, बट चाइना में केएमटी पार्टी अलग थी, KMT पार्टी जो थी नेशनलिस्ट पार्टी थी, कैपिटलिस्ट थी. इसको छोड़ के अदर सेक्शन ऑफ चाइना वाज कम्युनिज्म एंड रशिया वाज कम्प्लीटली कम्युनिज्म. ओके, व्हाट हैपेंड, बट दिस कैपिटलिस्ट कंट्री वाज नॉट रेडी टू कोऑपरेट विद द कम्युनिज्म. ये समझ में आ रहा है, कैपिटलिस्ट लोग कभी भी कम्युनिज्म को हाथ नहीं मिलाना चाहते थे. Do you remember na, that is why France and Britain did not allow Russia to join League of Nations till 1933. Yaad hai na,
सो दिस पीपल विल नेवर एक्सेप्ट कम्युनिज्म एज अ गुड पॉइंट, कभी एक्सेप्ट नहीं किया. सो दिस वर द एनिमी, कैपिटलिस्ट एंड कम्युनिज्म वर एनिमी टू ईच अदर, है ना, खासकर कैपिटलिस्ट लोग एनिमी थे. ठीक है, अब ये जो तीन देश है लास्ट वाला, दीज आर द फासिस्ट कंट्री, दीज आर द फासिस्ट कंट्री. ओके, नाउ टेल मी, इन तीनों में से जो सबसे बेकार चीज है मानवता के लिए कौन है, बताओ. इफ आई आस्क यू टेल मी वन आइडियोलॉजी विच इज वॉस फॉर द ह्यूमैनिटी, तीनों में से जो सबसे ज्यादा बेकार है फॉर द ह्यूमैनिटी पॉइंट ऑफ व्यू, मानसी आसमी बताओ दोनों लोग, विच आइडियोलॉजी इज द वर्स्ट वन, फासिज्म श्योर, है ना. अब क्या होगा, व्हाट विल हैपन हियर, कम्युनिज्म, कम्युनिज्म विल से दैट ही इज नॉट रेस्पेक्टिंग, कम्युनिज्म विल से दैट ही इज नॉट रेस्पेक्टेड बाय द कैपिटलिस्ट, दैट इज व्हाई, एंड दैट इज व्हाई कैपिटलिस्ट पीपल हैड मेड अ अलायंस म्यूनिक पैक्ट 1938. ओके, मानसी डू रिमेंबर दिस वर्ड म्यूनिक पैक्ट, याद है आपको, म्यूनिक पैक्ट सुडेटलैंड के लिए हुआ था, चेकोस्लाविया का एक शहर है, सुडेटलैंड इज अ प्रोविंस ऑफ चेकोस्लाविया, तो जर्मनी वांटेड टू कैप्चर सुडेटलैंड, तो ब्रिटेन एंड फ्रांस सेड दैट यू डू नॉट कैप्चर, आई विल गिव यू. सो म्यूनिक पैक्ट वाज साइन बिटवीन ब्रिटेन फ्रांस एंड जर्मनी, एंड थ्रू म्यूनिक पैक्ट जर्मनी गॉट सुडेटलैंड फ्रॉम चेकोस्लाविया. Czechoslovakia was not consulted before the Sudetenland was handed over to Germany by peace according to Munich Pact. So this was a big incident event in European history in the 1938. So what had happened by this time? Russia was not consulted by Germany. Russia was not consulted either by Germany or capitalist countries like France and Britain. रशिया को कंसल्ट ही नहीं किया. सो रशिया बिकम वेरी एंग्री. ये पॉइंट समझ में आ रहा है बैकग्राउंड मानसी, दैट दिस म्यूनिक पैक्ट हैड गिवन, याद है ना वो मैंने एग्जांपल जो बताया था कि बिगड़ा हुआ बेटा है और वो चाहता है कुछ देना तो पापा दे देते हैं, है ना, बाद में कुछ और डिमांड करता है वो, ठीक है, ताकि वो बिगड़े नहीं. तो यहाँ पे क्या हुआ, ब्रिटेन एंड फ्रांस विल गिव सुडेटलैंड टू जर्मनी फ्रॉम चेकोस्लाविया विदाउट एनी वार, एंड इन दिस ट्रांसफर ऑफ सुडेटलैंड टू जर्मनी एंड द म्यूनिक पैक्ट रशिया वॉज नॉट कंसल्टेड, रशिया बिकम वेरी मच एंग्री. ये पॉइंट समझ में आ रहा है, आपको बताया था मैंने जब जर्मनी पढ़ रहे थे, तो आई मेड यू क्लियरिफाइड दिस स्टेटमेंट. सो वॉट हैड हैपेंड बाई दिस टाइम वेन दीज ऑल थिंग्स हैपन, ये पैक्ट इसलिए हुआ था, ये पैक्ट इसलिए हुआ था क्योंकि जर्मनी वॉज एग्रेसिव एंड इट वॉज कैप्चरिंग सो मच रीजन. So it now wanted to capture Sudetenland. That is why Britain and France held this pact so that Germany will be given Sudetenland without any war. Sudetenland was a part of Czechoslovakia. ठीक है, इसलिए हुआ था मानसी, ये हमने जर्मनी वाले पार्ट में पढ़ा हुआ था. ठीक है, तो आई विल रिक्वेस्ट यू मानसी टू प्रिंट आउट कर लो और एक बार नोट्स को घर पे रिपीट भी करते रहना. ठीक है, ये सब फैक्चुअल डिटेल्स हैं, दो तीन बार पढ़ोगे तो आपको पूरा क्लियरफाई हो जाएगा. जनरली क्या होता है, भूल जाते हैं चीज़ें, या फिर मैं जब पढ़ाते रहता हूँ तो यू ऑल्सो मेक इट नोट, आप नोट बनाते रहना, तो ताकि रिवाइज करते रहोगे ना तो यू विल रिमेंबर दिस थिंग्स, है ना. वी हैव डिस्कस दिस म्यूनिक पैक्ट, है ना, नहीं यूगोस्लाविया, नहीं चेकोस्लाविया, आई एम टॉकिंग अबाउट चेकोस्लाविया मानसी. ठीक है, हाँ चेकोस्लाविया की बात कर रहा हूँ. ठीक है, चेकोस्लाविया. ओके, सो चेकोस्लाविया वाज नॉट अ पार्ट ऑफ रशिया, नॉट अ पार्ट ऑफ रशिया, बट इट वाज नियर टू रशिया. चेकोस्लाविया जो है रशिया के बहुत पास है. यू सी दिस मैप, जिस चेकोस्लाविया का रीजन था, दिस रीजन वाज चेकोस्लाविया एंड देन दिस इज यूगोस्लाविया, ये यूगोस्लाविया है, एंड दिस इज वाज वेरी मच रीजन टू सोवियत यूनियन. ओके, सो इन्होंने क्या किया, रशिया हैड मेड अलायंस विद जर्मनी, रशिया ने जर्मनी के साथ अलायंस कर लिया, बिकॉज ब्रिटेन एंड फ्रांस आर नॉट गिविंग अटेंशन टू रशिया, तो रशिया हैड मेड अलायंस विद जर्मनी, इन्होंने जर्मनी के साथ अलायंस कर लिया 1939 1938. ओके,
So what will happen? World War II will start. In this World War II, Russia, Germany, Italy will be together. But when Germany attack on Russia, Russia पे फिर से attack कर दिया जर्मनी ने. So Russia will go and allied with the capitalist. So पहले alliance था. Firstly, alliance was between fascist and communism. Now the alliance are between communism and capitalism. And Russia will ally with capitalist to defeat fascism. और ये दोनों आपस में allied कर लेंगे और fascism को finally पूरे तरह से they will destroy fascism. So this is a normal background. ठीक है, मानसी इसको अभी हम पढ़ने जा रहे हैं. क्यों अटैक किया? I will discuss in detail in the World War II. अभी ये background समझ में आया. Now let us start the World War II. What is World War II? और क्या समझ सकते हैं जर्मनी ने क्यों अटैक किया? I will discuss in detail right now. ठीक है, तब आपको क्लियर हो जाएगा मानसी. ठीक है, डोंट वरी, आई विल क्लियर दिस पॉइंट टू यू. तो नाउ लेट अस स्टार्ट एवरीवन, वी विल स्टार्ट द टॉपिक वर्ल्ड वार टू एंड लेट अस सी दैट व्हाट इज अ वर्ल्ड वार टू, व्हाट इज द इम्पोर्टेंट कॉजेस, व्हाट इज द इम्पोर्टेंट थिंग्स, है ना. एक एक करके समझते हैं. इन विच वी विल अंडरस्टैंड दैट व्हाई रशिया, व्हाई अलायंस हैपन और क्या क्या चीज हुआ, उस सबको हम पूरा डिटेल में एक एक करके बात करके हम समझेंगे. ठीक है, so the world war, whenever we discuss about world war ii, let us firstly discuss about the causes. Causes dekhte hain, background dekhte hain. theek hai, so causes and background will be the most important things in the world war ii. okay, world Okay. The first question that we need to discuss is the causes. What is the causes of the World War? Okay. In these causes, let us firstly discuss the first important causes of the World War II will be the Treaty of Versailles. Okay, the first causes is the Treaty of Versailles. Okay, everyone, can you write, both of you, so can you give me some points why Treaty of Versailles was responsible for the World War II? Kuch point batao aap log. Mansi, if you remember, humiliating, yes, humiliating nature on Italy and Germany both, ठीक है, humiliating, और क्या था, economically harassing, Germany had to pay so many money to Britain, France and USA, ये दूसरी point है, और क्या point हो सकती है? Ideological differences were, yes, you are right, ideological differences आया. Asmi is writing based towards the Germany by putting multiple sanctions on Germany. ठीक है, तो economically हो गया, humiliation हो गया, और क्या था, the major portion of Germany was given to many things, है ना, nationalist feeling. Okay, मेरी next point, and do you remember Mansi, eastern part of Germany, Rhineland France को दे दिया, western part of Germany was given to Poland, है ना, तो जर्मनी को तोड़ दिया था. इटली को बहुत कम चीज मिली थी, इटली वाज नॉट गिवन एज पर द एक्सपेक्टेशन, डू यू रिमेंबर, इट वाज ट्रीटी ऑफ वर्सायल. एंड देन व्हाट आई मीन, जर्मनी हैड टू मेंटेन ओनली 1 लाख आर्मी, याद है ना, सिर्फ 1 लाख आर्मी मेंटेन कर सकता पूरा, और वो भी वेस्टर्न साइड में जर्मनी आर्मी नहीं रख सकती है, मतलब वेस्टर्न साइड ऑफ जर्मनी दैट इज वेरी क्लोज टू फ्रांस. सो अकॉर्डिंग टू ट्रीटी ऑफ वर्सायल, इन द वेस्टर्न साइड ऑफ जर्मनी, दिस इज अ फ्रांस, इफ यू सी दिस वन, ये फ्रांस है पूरा, दिस इज अ फ्रांस. ओके, एंड इन दिस वन, इन दिस रीजन जर्मनी कैन नॉट टेक, इन दिस रीजन ये फ्रांस है, तो इस लैंड में, इन दिस एरिया जर्मनी कैन नॉट डिप्लॉय आर्मी, इस एरिया में जर्मनी जो है अपना आर्मी डिप्लॉय नहीं कर सकता था, है ना, बट हाँ, वेरी नाइस, बट हिटलर हैड ब्रेक इट. सो फर्स्ट इंपॉर्टेंट कॉजेस ऑफ द Rise of World War One in the Treaty of Versailles. This is the first important cause. Okay, then second important causes behind the rise of, behind the broke out of World War Two, है ना, was the
League of Nation. League of Nation is the second important causes behind the breakout of World War One. How League of Nation? Can you explain yourself? आप कर सकते हो, बता सकते हो? Failure of the League of Nation सबसे important point होगा. तो everyone, can you remind me some failure? Remind कराओ मुझे. Remind me some failures of the League of Nation. Ask me, मानसे. Peace maintain नहीं हुआ, ठीक है. Once example, peace was not maintained. Yes, very nice. Peace was not maintained by these people. देन सिक्योरिटी कंसर्न, हाँ, इनके पास अपनी आर्मी भी नहीं थी. दे हैव नो परमानेंट आर्मी. यूएन हैज नो परमानेंट आर्मी. एंड डू यू रिमेंबर, इन्होंने रशिया को अलाउ नहीं किया. रशिया वॉज नॉट अलाउड. देन द यूएसए डिड नॉट पार्टिसिपेट इन दिस वन. वेस्टर्न, हाँ, इट वॉज ओनली मेड ऑफ वेस्टर्न नेशंस ओनली. ओके, यूएसए नेवर ज्वाइन आर्मी. रशिया नहीं ज्वाइन किया, ठीक है. और क्या रीजन हो सकता है? इनकी सबसे बड़ी फेलियर क्या थी? कैन डू यू रिमेंबर सम इंसिडेंट इन 1933 में जो इंसिडेंट हुआ था? जापान हैड कैप्चर मंचूरिया, याद है? जापान हैड कैप्चर मंचूरिया इन 1932 आफ्टर बीइंग वार्न्ड बाय लीग ऑफ नेशन. लीग ऑफ नेशन ने वार्न किया मत कैप्चर करो, फिर भी जापान हैड कैप्चर मंचूरिया. इटली, याद है? इटली हैड कैप्चर अबिसिनिया इन साउथ अफ्रीका. इटली ने अबिसिनिया कैप्चर कर लिया. सो द इटली एंड जापान वॉज अगेंस्ट लीग ऑफ नेशन. और इन्होंने क्या किया? आई विल बी नॉट इन अ पार्ट ऑफ लीग ऑफ नेशन. जापान, इटली अलॉन्ग विद जर्मनी विड्रॉ फ्रॉम द लीग ऑफ नेशन. लीग ऑफ नेशन से विड्रॉ कर लिए, ये पहला पॉइंट है. और याद है म्यूनिक पैक्ट, याद है? म्यूनिक पैक्ट वॉज डन विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ यूनाइटेड, विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ लीग ऑफ नेशन. सो कैन बी से म्यूनिक पैक्ट वॉज ऑल्सो अ ह्यूमिलेटिंग पॉइंट ऑफ लीग ऑफ नेशन, है ना? सो मेनी पैक्ट वॉज डन विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ लीग ऑफ नेशन, है ना? तो ये ब्रिटेन और जो फ्रांस है, ये भी लीग ऑफ नेशन को पूछ नहीं रहे थे. सो दिस इज अ फेलियर ऑफ द लीग ऑफ नेशन टू मेंटेन पीस. दैट इज द अदर इम्पोर्टेंट कॉजेज बिहाइंड द ब्रोक आउट ऑफ वर्ल्ड वॉर टू. ओके, इम्पोर्टेंट हुआ. उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट, जिसके बाद और दूसरी जो कॉज है, अपीजमेंट पॉलिसी. अपीजमेंट policy. Can you tell me what is this appeasement policy? Mansi, ask me, आपको प्लान याद है? US ने जो प्लान स्टार्ट किया था, there are two plans started by US. That is a part of appeasement policy of USA. और ब्रिटेन, फ्रांस भी appeasement policy लाई थी. Mansi, do you remember the plan? Otherwise, no problem. I will tell you the plan name. No, not remember. Okay, let me write. So USA के पास दो प्लान था अपीजमेंट पॉलिसी में. एक प्लान था डॉज प्लान, याद है? And the second plan was Yong plan. Yong plan. Do you remember? When Germany and Italy was unable to pay their loan, the USA had given them further loan. उनको लोन दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कराया, so that Germany can develop industries. And they can repay the loan. They can repay the compensation sanctions put on them after the Treaty of Versailles. समझ में आ रहा है? Appeasement policy इन्होंने अपनाया. दूसरी point है, ये तो US ने अपनाया. This appeasement policy was done by USA. उसके बाद France और Britain भी appeasement policy अपना रहे थे, like Munich Pact. Munich, समझ में आया? मतलब आप अपना उसको छूट दे रहे हो, है ना? जैसे मैंने एग्जांपल दिया था ना आपको, कि एक बेटा बाइक मांग रहा है, तो कल कार मांग रहा है, कल ये मांग रहा है. सो द ब्रिटेन एंड फ्रांस वर गिविंग इट, गिविंग मोर हैंड टू जर्मनी एंड इटली. छूट दे रहा था. सो दीज पीपल वर नॉट पुटिंग सैंक्शंस ऑन जर्मनी इटली, जबकि इनको रिस्ट्रिक्शन को छोड़ रहे थे, है ना? इनके बातों को मान रहे थे ना. वाट इज यंग प्लान? यंग प्लान जो है, यंग वॉज द ब्रिटिश सेक्रेटरी, सॉरी, ही वॉज यूएस सेक्रेटरी. और जो यूएस सेक्रेटरी थे, उन्होंने ही ये प्लान लाया था. और इसका मेन पर्पस था टू गिव द फाइनेंशियल सपोर्ट टू द ब्रिटेन, टू द फाइनेंशियल सपोर्ट टू जर्मनी. सो थ्रू यंग प्लान, फाइनेंशियल सपोर्ट वॉज गिवन टू जर्मनी बाई दिस वन. इसको हम यंग प्लान बोलते हैं. इफ यू रिमेंबर द डेट ऑफ दिस यंग प्लान, है ना? If you remember the date of the Young Plan, you will find that it was given in the 1929. It was related to the World War One. और जर्मनी पे बहुत सारे obligations लगाए गए थे.
उस ऑब्लिगेशन को सपोर्ट करने के लिए ये लेके आया था, ठीक है, सबसे बड़ा मेन पर्पज था, ठीक है। सो अकॉर्डिंग टू दिस प्लान इट हैड कट डाउन जर्मनी टोटल रिपेटेशंस फ्रॉम 6.6 बिलियन टू 2 बिलियन, मतलब उनपे टोटल जो कर्ज और जो चीज था वो 6 बिलियन था, उसको हटा के अकॉर्डिंग टू द यंग प्लान 2 बिलियन कर दिया गया, ठीक है, ताकि इनको क्या हुआ कम पैसे देने पड़े और टाइम भी एक्सटेंड कर दिया, दैट यू पे दिस मनी आफ्टर सो मेनी ईयर, सो दे हैव एक्सटेंडेड द टाइम और इन्होंने डिफेंड किया। तो दो प्लान है ना, तो यंग प्लान ब्राउट द बैंक बैक फुली अंडर जर्मन कंट्रोल और बाद में इनको बहुत हेल्प मिला, ठीक है, मान से दिस इज यंग प्लान, दिस इज वन। सो अपीजमेंट पॉलिसी ऑफ यूएसए और अपीजमेंट पॉलिसी ऑफ जर्मनी, अपीजमेंट पॉलिसी ऑफ फ्रांस एंड ब्रिटेन वर द अदर इंपॉर्टेंट कॉजेस बिहाइंड द वर्ल्ड वॉर वन, बिकॉज दे वर नॉट पुटिंग रिस्ट्रिक्शंस ऑन द राइज ऑफ जर्मनी एंड इटली, है ना। मान लो जर्मनी इटली में फासिज्म आ रहा है, स्पेन में फासिज्म आ रहा है, एंड ब्रिटेन एंड फ्रांस वर अनेबल टू स्टॉप फासिज्म इन दिस कंट्री, स्पेन में ट्राई भी किया था बट दे वर नॉट सक्सेसफुल, राइट। सो दिस इज अपीजमेंट पॉलिसी दैट दिस पीपल कुड नॉट टैकल द प्रॉब्लम्स हैपनिंग इन टू दीज स्टेट्स, है ना, इन्होंने रोकने में फेल हो गया। इफ इफ ब्रिटेन एंड फ्रांस कुड हैव स्टॉप्ड हिटलर इन 1933 ओनली, दिस कुड नॉट हैव हैपेंड, ये नहीं होता, है ना। ब्रिटेन फ्रांस कैसे सपोर्ट, चुप रह के सपोर्ट किया मानसी, चुप रह के, मतलब ब्रिटेन एंड फ्रांस स्टेट साइलेंट ऑन द राइज ऑफ फासिज्म इन जर्मनी, याद है ना 1933 में जैसी पार्लियामेंट पे आग जली, जैसी प्रेसिडेंट मरा, ही कैप्चर द पावर, इफ ब्रिटेन एंड फ्रांस कुड हैव इंटरफेयर इनटू द मैटर, दिस कुड नॉट हैव गॉन राइज, राइट। एंड फिर क्या हुआ, जापान में भी सेम चीज हुआ, स्पेन में भी सेम हुआ, सो दीज पीपल वर साइलेंट अर्लियर, है ना, ये लोग जो थे पहले साइलेंट थे, और बाद में क्या हो गया, बाद में इन्होंने सपोर्ट किया, अकॉर्डिंग टू द म्यूनिक पैक्ट दे थॉट दैट इफ जर्मनी विल गेट सुडेटलैंड, और राइनलैंड कब्जा पहले कर लिया था जर्मनी ने, इफ जर्मनी विल गेट सुडेटलैंड जर्मनी विल बी साइलेंट, ये इनकी भूल थी, है ना, इट वाज अ बिग मिस्टेक ऑफ ब्रिटेन एंड फ्रांस। अभी तक यूएसए कोई मैटर में नहीं है, ग्रेट डिप्रेशन के बाद यूएसए विल नॉट बी इन एनी मैटर, इट विल कम वेरी लेट, ये बहुत बाद में आएगा, ठीक है मानसी। तो अपीजमेंट पॉलिसी दूसरी इंपॉर्टेंट चीज थी। फोर्थ इंपॉर्टेंट रीजन इज अ ग्रेट डिप्रेशन। जो चौथा इंपॉर्टेंट रीजन है, द फोर्थ इंपॉर्टेंट रीजन बिहाइंड द कॉजेस इज अ ग्रेट डिप्रेशन। ग्रेट डिप्रेशन ऑफ 1929 टू 1934 एक ऐसे कॉजेस है इस वर्ल्ड वॉर टू का। डू यू नो व्हाट हैपेंड, ड्यू टू ग्रेट डिप्रेशन अमेरिका फेस सो मेनी प्रॉब्लम। सबसे ज्यादा पूरे दुनिया में अगर प्रॉब्लम आई है तो अमेरिका में आई थी, सो अमेरिका फेस द लार्जेस्ट नंबर ऑफ प्रॉब्लम, बट इट हैड इम्पैक्टेड होल वर्ल्ड, ओके एवरीवन, बट ड्यू टू द इकोनॉमिक एक्टिविटीज एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन हैपन इन, लेट मी मेक यू क्लियर मोर, ग्रेट डिप्रेशन से पूरे दुनिया में प्रॉब्लम आ गई, ना ग्रेट डिप्रेशन से पूरा दुनिया में प्रॉब्लम आया, इन्फ्लेशन आया, सब चीज बढ़ गई। हाउ डिड इट अकर, आपने ग्रेट डिप्रेशन वाला टॉपिक पढ़ा नहीं है मानसी लगता है आपने, है ना, मैंने पढ़ाया था, आई होप आपने वीडियो भी नहीं देखा होगा, बट लेट मी टेल यू ये कैसे हुआ। देखो मानसी होता क्या है, इसमें अगर हम सब एक्सप्लेन करें ना तो होता क्या है, बहुत ज्यादा टाइम लग जाते हैं, इसलिए हमें क्लास को सही से समझना होता है मानसी, बट मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, आप अगले चैप्टर से सही से पढ़ना, ठीक है। हुआ क्या था, देर वाज अ शॉर्टेज ऑफ फूड, देर वाज शॉर्टेज ऑफ फूड, ओके, फूड का शॉर्टेज था, प्राइस बिकम हाई, डू यू नो ना, इफ देर विल बी शॉर्टेज ऑफ फूड प्राइस विल बिकम rise, है ना, price बढ़ जाएगा, पता है ना बात, the shortage of food will lead to the rise of price, price high होगा, people have no money to buy, है ना, no money to buy, खरीदने के लिए कुछ पैसा नहीं होगा, समझ में आ रहा है इतना point, मानसी ये point समझ में आ रहा है, अब ताकि तो समझ में सही से आ जाए आपको, so the price, the food price will be high, there will be shortage of food, so price will be high, the people will not have money to buy, then what will happen, can you suggest something Mansi asked me,
क्या होगा बताओ? अब पैसे नहीं होंगे तो क्या सोल्यूशन है अब इसका बताओ? व्हाट इज द सोल्यूशन? फामाइन तो होगा, और कुछ बताओ इसके अलावा? अगर आपके पास कुछ खरीदना है और आप नहीं खरीद पा रहे हो तो क्या करोगे? आप लोन लोगे। वेरी नाइस, ये अच्छी नई लाइन है। सो व्हाट विल हैपन हियर? द बैंक विल गिव क्रेडिट कार्ड। जब इनके पास पैसे नहीं होंगे, द बैंक विल इशू क्रेडिट टू एवरी पीपल इन यूएसए। बैंक क्रेडिट देगा। 1928 में लार्ज नंबर ऑफ बैंक विल गिव क्रेडिट टू द लार्ज सेक्शन ऑफ द पीपल so that the people can buy, so that the people can buy the food, credit dega. Ab bank kya expectation rahega? Bank will expect that these people repay the loan, right? Repay the loan after interest also. The bank will expect that these people will repay the loan with interest. But what will happen? Since the people had unable no such money, they were not able to pay. ये लोग repay नहीं कर पाए। These people were unable to repay the loan. Loan को repay नहीं कर पाए। When the people were unable to repay the loan after 1 and 2 years, all the bank got collapsed. All the bank got collapsed. सारा जो बैंक है कोलैप्स हो गया, बिकॉज बैंक हैज नो मनी। बैंक का पूरे मार्केट में पैसा लगा हुआ है एंड दैट मनी इज नॉट कमिंग। डू यू रिमेंबर ना, यस बैंक के साथ क्या हुआ था थोड़े दिन पहले, 3-4 साल पहले, द प्रॉब्लम्स हैपेंड और यस बैंक इतना कोलैप्स हो गया दैट इट हैड पुट रिस्ट्रिक्शन की कोई भी आदमी 10,000 से ऊपर नहीं कर सकता है। आपने सुना है आसमी मानसी, द प्रॉब्लम हैपेंड ऑन द यस बैंक 2-3 years ago एंड यस बैंक का शेयर पहले 300 रुपये था एंड विद इन 6 months शेयर 2 रुपये आ गया और अभी इतना गिरा हुआ है कि 20 से ऊपर नहीं पहुंच रहा है शेयर। इट वॉज 300 रुपीज एंड इट गॉट डाउन टू 2 रुपीज। दिस इज इन्फ्लेशन यू कैन सी इन द यस बैंक इन इंडिया। सो सेम मीन्स ऑल द बैंक इन द यूएसए गॉट कोलैप्स। सारा बैंक कोलैप्स हो गया। जब ये कोलैप्स हुआ तो क्या हुआ? लोगों के पास पैसे नहीं है, द पीपल हैज नो मनी, पैसा ही नहीं है लोगों के पास, सारा पैसा खत्म हो गया। Then what will happen? What happen? अब उल्टा हो रहा है। पहले क्या था? फूड नहीं था। अब क्या हुआ? ओवर प्रोडक्शन हो गया। देर वाज अ ओवर प्रोडक्शन इन द विलेज। पहले क्या था? फूड की कमी थी। नाउ देर इज अ ओवर प्रोडक्शन इन द विलेज आफ्टर 2 ईयर। वेन देर इज अ ओवर प्रोडक्शन इन द विलेज, the farmer was unable to sell, the farmer was unable to sell it in the market, market में इसको बेचने में नहीं पाए। क्यों? क्योंकि market नहीं था, क्योंकि market नहीं था, no market। क्यों market नहीं था? Because no money, market में पैसा ही नहीं है। एक तरफ तो शहर में problem हो रही है, पैसा नहीं है, खाना नहीं है। अब गांव में खाना है, द फूड इज अवेलेबल इन द विलेज, बट मनी इज नॉट देयर टू बाय द फूड, पैसा ही नहीं है। सो व्हाट हैपेंड? सिटी में क्राइसिस आ रही है, गांव में भी आ रही है, क्योंकि फूड इज देयर, मनी इज नॉट देयर, सो रिसोर्सेज आर नॉट कमिंग। दिस इज द फामाइन, सॉरी दिस इज द ग्रेट डिप्रेशन अकर्ड इन यूएसए और पूरे दुनिया में इसका फैला हुआ। द होल वर्ल्ड वॉज फाइंडिंग द फाइनेंशियल क्राइसिस, पूरे दुनिया में था। इसी के लिए इन्होंने न्यू डील लाया। यह इनके जो प्राइम मिनिस्टर है, द प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए, द प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए, प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए इन दिस टाइम वाज रूजवेल्ट। रूजवेल्ट हैड ब्राउट द कॉन्सेप्ट ऑफ न्यू डील। ये न्यू डील की कॉन्सेप्ट लाए थे, ठीक है, और न्यू डील में इसको रिफॉर्म किया गया। अब न्यू डील, अब मानसी एंड आसमी, डिड यू गेट द पॉइंट? ये समझ में आया डिप्रेशन कैसे है, ग्रेट डिप्रेशन, और इससे बचने के लिए न्यू डील लाई।
न्यू डील में बहुत सारे पॉलिसी स्कीम लाया जिस गवर्नमेंट ने, और विद इन 5 to 6 ईयर यूएसए केम आउट ऑफ दिस वार। मानसी अश्मी समझ में आया पॉइंट आपको? ओके मानसी डिड यू गेट द पॉइंट्स? आर यू देयर? रिकवरी कैसे हुआ ये पूछ रहे हो आप? रिकवरी न्यू डील से हुआ था, न्यू डील जो लेके आए थे उससे रिकवरी हुआ। तो न्यू डील विल बी द मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट मानसी। आई होप आपने वीडियो नहीं देखा है, इसलिए आपको क्लास में अटेंटिव रहना होता है। अगर कभी मिस करो तो आप प्लीज़ वीडियो देखा करो। इस टॉपिक को मैंने डिटेल में पढ़ाया था और आपने वीडियो नहीं देखा तो लेट मी टेल यू हाउ हैपेंड। सो ए ग्रेट डिप्रेशन हुआ, दिस इज द वे ग्रेट डिप्रेशन हैपेंड। एंड ग्रेट डिप्रेशन से क्या हुआ उसको थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। दिस इज ग्रेट डिप्रेशन एंड दिस इज ए रिकवरी हैपेंड बाय द रूजवेल्ट। रूजवेल्ट इस तरह से रिकवरी लाते हैं इसको मान जी। फर्स्ट ऑफ ऑल रूजवेल्ट वॉज इलेक्टेड एज अ प्रेसिडेंट एंड वट ही विल डू एज अ प्रेसिडेंट इन मार्च 1933 द गवर्नमेंट स्टार्टेड इनिशिएटिंग सेवरल मेजर्स टू काउंटर द डिप्रेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल दे अडॉप्टेड अ पॉलिसी कॉल न्यू डील। दो तरह से थे, न्यू डील इज रिलीफ फ्रॉम द रिलीफ, रिलीफ देंगे लोगों को, रिकवरी एंड रिफॉर्म्स। थ्री टाइप्स ऑफ मेथड वाज अडॉप्टेड बाय रूजवेल्ट। तीन तरह के मेथड रूजवेल्ट ने अडॉप्ट किया टू कम आउट ऑफ दिस न्यू डील। वन इज रिलीफ, अदर इज रिकवरी एंड थर्ड इज रिफॉर्म्स, है ना। दीज आर द थिंग्स आर ब्राउट बाय देम। देन व्हाट हैड हैपेंड बाय दिस टाइम इज दैट दे हैड स्टार्टेड इमरजेंसी बैंकिंग रिलीफ एक्ट वाज पास्ड बाय पार्लियामेंट एंड पावर्ड बाय द प्रेसिडेंट टू रेगुलेट द बैंकिंग पावर एंड फॉरेन एक्सचेंज टू पेव द वे फॉर द रिस्टोरेशन ऑफ द फेथ इन द बैंकिंग सेक्टर। लोगों में भरोसा ही नहीं था, इनको भरोसा जताना बहुत जरूरी था। सेकेंड द फेडरल डिपोजिट इंश्योरेंस वॉज इनेक्टेड टू इंश्योर द बैंकिंग डिपोजिट्स ऑफ द US citizens so that public faith could be restored in the bank, है ना। फेडरल डिपोजिट इंश्योरेंस लाया, जैसे यस बैंक में लोगों का भरोसा हटना लगा तो गवर्नमेंट ने यस बैंक पे इन्वेस्ट किया, गवर्नमेंट ने अपना एक नया आदमी अपॉइंट किया। इनके जो डायरेक्टर थे उसको सस्पेंड किया गया, हटाया गया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, एंड द गवर्नमेंट हैड टेकन इनिशिएटिव सो दैट द पीपल विल हैव फेथ ऑन द यस बैंक, है ना। तो गवर्नमेंट ने सेम तरीके से यस बैंक में, इंडिया का एग्जाम्पल दे रहा हूँ ठीक है, जो 2018-19 में हुआ था, इन द सेम परस्पेक्टिव द गवर्नमेंट हैड गिवन द फेथ टू द पीपल दैट यू स्पेंड हियर। दे हैव ब्राउट द फेडरल रिलीफ इमरजेंसी एक्ट वाज अनाउंस, है ना। इन बीच दे द गवर्नमेंट हैड गिवन $500 million रुपीज टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड टू द स्टेट एंड द लोकल गवर्नमेंट टू फेस द इकोनॉमिक क्राइसिस। पैसे बांटा इन्होंने। द सिविलियन कंजर्वेशन कॉर्प्स वाज टू इम्प्लॉय द सिटीजन्स सो दैट पीपल कुड हैव सम अमाउंट ऑफ मनी टू बाई द फूड। एग्रीकल्चरल एडजस्टमेंट एडमिनिस्ट्रेशन बनाया गया सो दैट एबिलिटी ऑफ द मार्केट फॉर द पिजन्स कैन बी अवेलेबल। दिस इज द स्टेप टू रिवाइव द US एग्रीकल्चर। देन वी हैव टिनीज वैली अथॉरिटी वाज टू अंडरटेक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स इन द टिनीज वैली इन द USA ताकि सबको पॉइंट्स किया जाए। नेशनल इंडस्ट्रियल रिकवरी एक्ट वाज पास्ड टू स्टिमुलेट द कंपटीशन एंड इंक्रीज प्रोडक्शन इन द मार्केट। सो दिस इज द वे रूजवेल्ट हैड डन सो मेनी थिंग्स और ही वाज री इलेक्टेड एज अ प्रेसिडेंट ऑफ USA। उनको दोबारा री इलेक्ट किया गया एंड एवरी सेक्शन ऑफ द सोसाइटी हैड सपोर्टेड रूजवेल्ट एट दिस टाइम। सोसाइटी जो डिवाइडेड थे, सारे सोसाइटी ने रूजवेल्ट को सपोर्ट किया एंड USA केम आउट ऑफ द ग्रेट डिप्रेशन विद इन अ हाफ डिकेड, मतलब 5-6 साल के अंदर। जो ग्रेट डिप्रेशन है 1929 से 34 का है, विद इन 4 to 5 years ब्रिटिश केम आउट ऑफ द ग्रेट डिप्रेशन। पर दुनिया पे ग्रेट डिप्रेशन का असर पड़ा ठीक है। इसको डिटेल में नोट्स में इन सब का बहुत डिटेल्स में दिया हुआ है, तो इसको मानसी आप एक बार पढ़ना। मानसी ये पॉइंट समझ में आया आपको अब? ओके तो मानसी आई रिक्वेस्ट यू, आप ना, मैंने जैसे मैंने रिक्वेस्ट किया आपको, अभी जब तक आपका ऑप्शनल चल रहा है प्लीज गिव एटलीस्ट 2 to 3 hours at home फॉर हिस्ट्री,
ताकि आप नोट्स और जो रिमेनिंग वीडियो आप जो कभी छूट जाता है तो देखा करो, सो दैट एटलीस्ट यू प्रिपेयर हिस्ट्री एट दिस मोमेंट, है ना। बाद में मत करना हिस्ट्री के लिए, ठीक है। बट हिस्ट्री में तो मानसी हमने तो इसके बारे में तो चर्चा किया था डिटेल में, डिप्रेशन क्या है और क्या हुआ, इफ रिमेम्बर मैंने वीडियो में तो चर्चा किया था, आई थिंक आई डिस्कस ऑन लास्ट टू लास्ट डे। आपने नहीं देखा, ओके, तो आप तो बोल रहे हो सारे वीडियो आपने देख लिया, बट इट्स ओके, ठीक है, अगली बार से ध्यान देना मानसी, ओके, सो दैट क्वेश्चंस रहे, डाउट चलेगा, बट इसमें क्या होता है, इट विल टेक टाइम ना, जब भी कुछ हो तो आप जब तक एक भी टॉपिक आप मिस कर दिए ना मानसी, द वर्ल्ड हिस्ट्री ऐसा कॉम्प्लेक्स है अभी इन 20th सेंचुरी वाला, दैट यू विल अनेबल टू अंडरस्टैंड एनी टॉपिक, ओके, सो दैट इज व्हाई एवरी टॉपिक इज इम्पोर्टेंट, नो प्रॉब्लम, आई एम रेडी टू एक्सप्लेन एवरीथिंग, बट आप वीडियो देखा करना ताकि कोई भी चीज मिस ना हो, है ना, मिस नहीं होगा तो समझ में आएगा, ओके। तो अभी हम कहाँ पे थे, अभी हम थे ग्रेट डिप्रेशन इज द कॉजेज ऑफ द वर्ल्ड वार टू। अब कॉजेज क्या है, अब बताओ कैसे कॉजेज हुआ वर्ल्ड वार टू का, क्योंकि क्या हुआ, ग्रेट डिप्रेशन तो आया पूरे दुनिया में, पर सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ पता है, सबसे ज्यादा फायदा जर्मनी को हुआ, मतलब सबसे फास्टेस्ट कंट्री जो ग्रो करने वाली थी ग्रेट डिप्रेशन के बाद, तो जर्मनी थी। तो ग्रेट डिप्रेशन हैज बीन देयर इन द एवरी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, बट जर्मनी रिकवर्ड फ्रॉम ग्रेट डिप्रेशन, बिकॉज जर्मनी में कौन सी गवर्नमेंट थी, फासिस्ट गवर्नमेंट थी, दे वर नॉट लिसनिंग टू द पीपल, मतलब वेलफेयर पे सिम पे काम ही नहीं करती थी, इनके पास इंडस्ट्रीज था, इनके पास लेबर था, ओके, डू यू रिमेम्बर ना, सारे जीव्स को जेल में डाल दिया, वर्कर्स कैंप में डाल दिया, और द वर्कर्स वर फोर्स्ड टू वर्क इन द फैक्ट्री, सो ऑल ऑफ दीज पीपल वर्क अबाउट द डेवलपमेंट। जर्मनी में साइंस एंड टेक में बहुत ज्यादा काम हुआ, एंड देन जर्मनी हैज रिकवर्ड फ्रॉम द ग्रेट डिप्रेशन, और ग्रेट डिप्रेशन से जैसे ही जर्मनी रिकवर हुआ, जर्मनी, इटली, जापान, दीज ऑल कंट्री बिकम वेरी वेरी पावरफुल, ये बहुत पावरफुल हो गए कंट्री, है ना, सो जर्मनी, इटली, दीज ऑल कंट्री बिकम वेरी पावरफुल, सो द ग्रेट डिप्रेशन से जब ये पावरफुल हो गए, दिस बिकेम द अदर इंपॉर्टेंट रीजन बिहाइंड द राइज ऑफ वर्ल्ड वार टू, है ना, वर्ल्ड वार टू के डिफाइन में दूसरे रीजन हो जाएंगे, ठीक है, ये हमारा दूसरा रीजन था बिहाइंड दिस टॉपिक, ओके, नाउ लेट अस डिस्कस अदर इंपॉर्टेंट टॉपिक इन दिस वन, चलो ये आप, आई होप यू टू अंडरस्टूड दिस टॉपिक ग्रेट डिप्रेशन, ठीक है, सो जो दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है इसमें जो हमें समझने की जरूरत है ग्रेट डिप्रेशन के अलावा, पहला ट्रीटी ऑफ वर्साय, सेकंड लीग ऑफ नेशन, थर्ड अपीजमेंट, फोर्थ ग्रेट डिप्रेशन, ठीक है, फिफ्थ टॉपिक इज द नाजी सोवियत साइन, नाजी सोवियत नॉन एग्रेशन पैक्ट, नाजी सोवियत नॉन एग्रेशन पैक्ट, इट इज साइन इन द 1939 इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट अदर रीजन बिहाइंड द राइज ऑफ दिस वन, है ना, हाउ डिप्रेशन इन द यूएसए रिपल अफेक्ट ऑन द वर्ल्ड दैट टाइम, पूरे वर्ल्ड में इसलिए हुआ, दिस हैपन इन द वर्ल्ड वर्ल्ड because of few factors, ask me, the such factors in this time was that USA was large supplier of arms, hai na, arms ke supply mein USA bahut powerful tha, USA was good in terms of supply of sugar cane, coffee, tea, so arms supply, sugar cane supply, tea supply, in all of these things USA was very powerful, this is point number one. Point number two is that USA was giving loan to all of the country. USA had given loan to France, USA had given loan to Britain, USA had given loan to Germany. So loan वगैरह सबको दिए हुए थे. India के साथ उतना relation नहीं था USA का, ना तो Southeast Asia country के पास था उतना relation. Okay, आज मैं समझ में आया. And seen this country called Portugal, then we have Britain, we have France. And we have Germany. All of these countries have a colony in the all part of world. Aaj bhi samajh mein aa raha hai? So USA had nothing to do with India, but
But India had to do with Britain, and Britain had to do with USA. So USA was connected to every world due to this colonial power. Who are the colonial power by this time? We have Britain, France, Germany, Spain, then we have Portuguese. These are the, and Netherlands, right? These are the main colonial power. So this has affected through this way. Because what will happen? Britain will try to exploit India, Southeast Asia, Myanmar, sab ko exploit karna chahenge. So the problem will occur here also. Problem yahan bhi hoga. So this is the way, this has affected the whole world. India ko bhi bahut zyada had tak affect kiya. Asmi samajh mein aaya how USA is connected? Okay, very nice. So the fifth number point hai, Asmi Manse, behind the causes of the World War II is the Nazi Soviet aggression path. Okay, now tell me, aap dono mujhe batao, Soviet Union ne inke saath kyun pact sign kiya? Kya reason tha? Jabki Soviet to communist the aur Nazi to fascist tha, dono mein 36 ka aankra hai, phir bhi sign kyun kiya batao? Why USA signed this pact? Maine aapko samjhaya tha isse pehle wale region mein. Remember, Mansi, Asmi, yaad nahi hai? Dekh ke batao abe slide. Tell me, write one line. Why Soviet Union signed a pact with Nazi, but where the way both of them are very different? Kyun sign kiya inhone? क्वेश्चन मेरा है why सोवियत यूनियन साइन नॉन एग्रेशन पैक्ट विद जर्मनी. सोवियत यूनियन इज अ कम्युनिस्ट, जर्मनी इज अ फासिस्ट. हाउ कैन बी दे अलाइड? इन्होंने अलायंस क्यों किया? क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर था? मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर ये था, जर्मनी वाज अ नेबरिंग कंट्री एट द टाइम ऑफ रशिया. अदर रीजन इज दैट France and Germany was unable to recognize Russia because they are the capitalist one. So Russia was not recognized by everyone. Munich Pact इन्होंने कर लिया. मानसी आपको नहीं समझ में आया क्या? आस्क मी जो मैंने सवाल पूछा, मैंने मतलब why Russia had signed treaty with Germany? Because Germany ऐसा देश था, फासिस्ट था, but Britain and France had sidelined Russia in the Munich Pact. When the Munich Pact was signed, ब्रिटेन, आप जब तक ये समझेंगे नहीं आप वर्ल्ड वॉर टू नहीं समझ पाएंगे, इसलिए मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको. आई एम आस्किंग यू, आपको समझ में आया कि नहीं आया? अदरवाइज आई विल मेक यू कैन अंडरस्टैंड. जस्ट राइट. नहीं समझ में नहीं आया? ठीक है, फिर से समझाता हूँ. ओके, दीस आर द कंट्री, ये सब देश है. ओके, ये लोग क्या है? दे आर द कैपिटलिस्ट, दे आर द फासिस्ट, सॉरी दे आर द कम्युनिस्ट. एंड दे आर मोस्टली फासिस्ट. देयर इज अ ह्यूज फाइट बिटवीन देम. इन दोनों में बहुत लड़ाई होती है, कैपिटलिस्ट और कम्युनिस्ट में. देयर इज अ ह्यूज फाइट बिटवीन कैपिटलिस्ट एंड कम्युनिस्ट. फाइट क्यों होता है? दोनों दो आधार के हैं, एक फ्री मार्केट चाहता है, एक प्राइवेट ओनरशिप चाहता है, दूसरा चाहता है नहीं कम्युनल ओनरशिप हो. सो देयर इज अ ह्यूज फाइट बिटवीन द बोथ कंट्री. दोनों में बहुत बड़ी लड़ाई होती है. बट व्हाट हैपेंड? द कैपिटलिस्ट वाज अनेबल टू रिकॉग्नाइज देम. ये इनको बोलते थे देश ही नहीं है, इनको रिकॉग्नाइज नहीं करते थे. They were not giving any attention to Russia. ये लोग रशिया को attention ही नहीं देते थे, है ना? रशिया को attention ही नहीं देते. And what happened? Britain and France had signed a Munich Pact. They have signed a Munich Pact in 1938. And according to this Munich Pact,
Sudetenland of Czechoslovakia was given to Germany. ठीक है, this is a very near region. In this Munich Pact, Russia was not consulted, है ना? Russia was not consulted. आप क्या पूछ रहे हैं? Due to humiliating nature and biased decision taken in the Munich Pact, Russia joined hands with the powerful country like Germany. Yes, Mansi were right now. अब समझ में आया आपको, ठीक है? आपने खुद से लिखा है तो बहुत अच्छी पॉइंट है, very nice. तो मैं फिर से समझा देता हूँ. तो क्या हुआ? Munich Pact में, since Sudetenland was very near to Russia, तो दिस वाज अ थ्रेट टू रशिया. रशिया के लिए थ्रेट था दैट जर्मनी इज गिवन सुडेटलैंड बाय फ्रांस एंड ब्रिटेन. फ्रांस और ब्रिटेन इनको सुडेटलैंड देना है, दिस इज थ्रेट फॉर देम. इनके लिए बहुत बड़ी थ्रेट है. सो व्हाट हैपेंड व्हेन ही वाज नॉट गेटिंग, रशिया हैड अलायंस विद जर्मनी के साथ अलायंस कर लिया. व्हाई अलायंस किया? Because there are some purpose in this alliance. This alliance is known as a Soviet Nazi non-aggression pact signed in 1939. Okay, what will happen in this alliance between two countries? The first point in this alliance is that Germany will be non-aggressive, especially for Russia. ये point समझ में आया? Word non-aggressive मानसी आसमी, that Germany will be non-aggressive to Russia. मतलब रशिया पे कभी अटैक या कब्जा नहीं करेगा. ये पैक्ट का सबसे पहला रूल था. जर्मनी विल बी non-aggressive towards रशिया. सेकेंड रूल था पोलैंड कहां पे है? पोलैंड इज सिचुएटेड हियर इन दिस इज पोलैंड. ओके, ये पोलैंड है. सो अकॉर्डिंग टू दिस non-aggressive pact, पोलैंड विल बी अटैक्ड and Poland will be divided on the two part. One part will be given to Russia, other part will be given to Germany. They will Poland ki divide kiye, that they will divide Poland between Germany and Russia. USSR aur Germany aapas mein Poland divide kar lenge. So this pact jab sign hua, this is the most important reason behind the outbreak of the war. Mansi aasmi samajh mein aaya point hai? How Russia became a friend of Germany, apart from being the enemy, dono ek dusre se dushman hai. Ye points samajh mein aaya aapko? This, if you understood this point, you will understand the World War II. Nahi to I will make you understand again. Ask me, are you there? Samajh mein aaya point hai? That non-aggressive act was signed because he was sidelined. ए पोलैंड डिवाइड करके रीजन कैसे करते, क्या बोल रहे हैं? ए पोलैंड डिवाइड वार के रीजन कैसे हुआ, मैं बता रहा हूँ ना कैसे हुआ. अभी जस्ट मैं इस पे जा रहा हूँ मानसी. यहाँ तो समझ में आया, अभी डिवाइड हुआ नहीं है, डिवाइड करने की बात किया इन लोगों ने. इतना समझ में आया आप लोगों को? देन लेट अस गो नाउ. अब हम आगे चलते हैं. यू विल अंडरस्टैंड हेयर. अब ए पॉइंट को आप समझने जा रहे हैं, ठीक है? सो वट विल हैपन वेन ऑल ऑफ दिस थिंग्स विल हैपन इसके और भी कॉजेज है, एक आध कॉजेज में लिख देता हूँ, उसके बाद में इस बात पे आते हैं मानसी. यू विल अंडरस्टैंड इन डिटेल. ओके, सो पांचवा रीजन है नाजी, द फिफ्थ रीजन इज नाजी सोवियत नॉन एग्रेशन पैक्ट. उसके बाद है राइज ऑफ फासिज्म. सिक्स है राइज ऑफ फासिज्म, जो हमने देखा फासिज्म, इसमें तो डिटेल करने की बात ही नहीं है, है ना? Then role of Hitler. Hitler had become very aggressive. याद है ना? Hitler ने कई सारे चेकोस्लोवाकिया वगैरह सब पे कब्जा कर लिया. And then other important reason, militarism
इन जापान, जापान में मिलिट्रीज्म आ गया था, जनरल टोजो, ये सबसे इम्पोर्टेंट रीजन है। अब हम वार पे चलते हैं, दैट हाउ वार इज स्टार्टेड, और ये इस पे आपको समझ में आएगा मानसी, यू विल अंडरस्टैंड ऑल ऑफ द थिंग्स राइट नाउ। अब आप समझते हैं दैट हाउ पोलैंड विल बिकम द इम्पोर्टेंट रीजन, पोलैंड कैसा इंपॉर्टेंट रीजन बनेगा, अब हम इसको एक एक करके समझते हैं। सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड द डिफरेंट फेजेज ऑफ द सेकेंड वर्ल्ड वार, इस टॉपिक को एक एक करके हम समझते हैं डिफरेंट फेजेज ऑफ द सेकेंड वर्ल्ड वार। The first point is opening of war. First point is opening of war. War कैसे open हुआ इस पे हम पहले चर्चा करते हैं, how war broke out, okay? कोई सवाल है आपका अभी तक? सर USA was not having problem with communist country like China, but why with the fascist country like Germany? Okay. दो रीजन है। पहले तो अभी जिस टाइम पीरियड में मानसी हैं हम, वी आर इन द 1938-39, USA is out of world politics, USA world politics में ध्यान ही नहीं दे रहा है, ठीक है? It will enter only after 1941, है ना? तो अभी तक USA ध्यान नहीं दे रहा है। Secondly, second point will be, first point आप समझ में आया, that USA is not giving attention to any of the country till now, till 1941, because ये अपने problem में ही busy है ना, तो USA will not give attention. The second reason is that, after 1941, Germany will attack on US colonies, है ना, but still had बट म्यूनिक पैट तो उसके साथ था ना, यूएसए कहाँ म्यूनिक पैट में था? म्यूनिक पैट में तो जर्मनी फ्रांस थे ना, यूएसए वाज नेवर। मन से अब थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हो क्या? म्यूनिक पैट में यूएसए वाज नॉट इन्वॉल्व, इट वाज ओनली द ब्रिटेन एंड दिस वन, है ना, ये लोग उतने इन्वॉल्व नहीं थे, साइड में थे, यूएसए वाज वेरी साइड, ओके। बट अब चाइना पे बात करते हैं थोड़ा सा। तो हुआ क्या, अभी हम समझने जा रहे हैं, in 1941 late and 1942 Germany will attack on the colonies of USA, Pearl Harbor, Philippines, is Samoa Island, these were the islands of USA which were attacked by Japan, and Japan was allied of Germany, and Germany was very powerful, it had disrupted the trade routes of USA, that is why USA become angry on Germany. इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मान जी समझ में आया? पहले तो ये समझो, म्यूनिक वाले में यूएसए हैड नो डायरेक्ट रोल, ओके। और दूसरा पॉइंट, ए मेन पॉइंट है, तो ऐसे हाँ, और जापान जो है, जापान आर द फ्रेंड ऑफ जर्मनी, तो ये मेन फाइट होगा। अब इसको हम ओपनिंग पे समझते हैं, इसको एक एक करके समझ में आएगा आपको, डोंट वरी। ओपनिंग ऑफ द वार, हाउ वार इज ओपन और किस तरह से क्या हो रहा है इस पे समझते हैं। सो व्हाट हैपेंड, यू नो ना, अकॉर्डिंग टू द सोवियत जर्मनी, सोवियत नाजी non aggression pact, Japan, the Poland was to be divided into two part, आपको पता है ना? तो क्या हुआ, what will happen on the date 1st of May, है ना, on the 1st of September Germany attacks on Poland. Okay, Germany Poland पे attack करता है इस date में. When they will attack on Germany on the 1st of September, the Poland was defeated and many of the person of the plane was captured. Poland was defeated और कई सारे reasons हो गया. When Germany attacks on Poland on the 3rd of September, just a minute, on the
थर्ड ऑफ सितंबर 1939 की बात हो रही है, ठीक है। ऑन द थर्ड ऑफ सितंबर 1939 ब्रिटेन प्लस फ्रांस विल डिक्लेयर वार ऑन जर्मनी। गॉट द पॉइंट? सो ब्रिटेन एंड फ्रांस विल डिक्लेयर वार ऑन जर्मनी। इससे पहले चेकोस्लाविया वाज ऑलरेडी कैप्चर, चेकोस्लाविया है ना। सो ब्रिटेन एंड, अब सवाल आपके पास है कि ब्रिटेन फ्रांस जर्मनी पे क्यों वार अटैक किया, ये सवाल है आपके पास कुछ। सो ब्रिटेन एंड फ्रांस will attack on Germany, Germany पे attack करेंगे, they will declare war on Germany by this time, therefore invasion of the, so this invasion, so we can say the invasion of Poland led to the starting of World War II, this is the way World War II started। अब ये सवाल है मानसी, वाई जर्मनी अटैक पोलैंड, कोई सवाल है? सवाल का जवाब उसमें नहीं था, याद है नाजी सोवियत पैक्ट में क्या डिफिनेशन था? पोलैंड विल बी अटैक, पोलैंड विल बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, रशिया और ब्रिटेन। पहले से ही बात थी ना कि पोलैंड पे अटैक करना है, पोलैंड को डिवाइड करना है और पोलैंड को हम दोनों डिवाइड कर लेंगे। समझ में आया पॉइंट? सो जर्मनी वॉज मोर एग्रेसिव, जर्मनी वॉन्टेड टू कैप्चर मोर एंड मोर रीजन। समझ में आ रहा है? याद है वर्ल्ड वॉर वन, ट्रीटी ऑफ वर्साय, ईस्टर्न पार्ट ऑफ जर्मनी वॉज गिवन टू पोलैंड, यू रिमेम्बर? पोलैंड से तो जर्मनी बहुत नाराज था ना पहले से ही, बिकॉज ईस्टर्न पार्ट ऑफ जर्मनी वॉज गिवन टू पोलैंड। तो जर्मनी वॉज ऑलरेडी सो मच एग्रेसिव, मैप देखो आप, जर्मनी वॉज ऑलरेडी सो मच एग्रेसिव because these portions was already a part of Germany, और ये किसको दे दिया? पोलैंड को दे दिया। That is why these people were very much unhappy, that is why they have attacked, है ना, इसलिए इन्होंने अटैक किया। तो जैसे this attack happened, this led to the rise of the World War I, है ना, इसी से World War I start यहाँ पे हो जाता है, Second World War starts by this time, okay? Later on they capture Poland fully, by the 29th of September, by the 29th of September 1942, Poland was divided into two parts. इसको दो part में divide कर लिया गया। One part went into the hand of Germany, other part went into the hand of USSR, है ना? Two divisions happened of Germany, Poland, and it was partition. इनके partition हो गया, ठीक है? In the 1940, so it's September, then by the time of 1940, we have the other regions called Baltic states of Latvia. Let me write, hai na? By the time of 1940, we have the Baltic states of Latvia. Baltic states of Latvia, L-A-T-V-I-A, Latvia. Point number two, Estonia. Estonia. Point number three, Lithuania were all captured by USSR. So by 1940, USSR had captured all of these states when the war was going on. And then these all country, hai na, they along with the Moldavia, became the Republic of USSR. इसके साथ साथ इन्होंने मोल्डाविया को कैप्चर कर लिया, मोल्डाविया, and these all nation became the part of USSR, है ना? If you see this one, these all nations, है ना? दिख रहा है मानसी? Latvia, let me tell you on the map. This is Latvia, Lithuania, then we have Estonia, है ना? These all region was captured by USSR. Okay, have you seen the map? So these all regions will be captured by USSR. USSR ye sare region ko capture kar lenge, and then this will go further. So this is the opening point of the World War I, and these all regions at a time was captured by USSR. This sabke sab USSR ke part mein aa gaya. So this is the beginning point and the starting phase of the
वर्ल्ड वार टू. ओके, ये पॉइंट समझ में आया मानसी आसमी अभी तक. देन सेकेंड पॉइंट दैट वी शुड अंडरस्टैंड हियर इज द फोनी वार. एक है फोनी वार, ओपनिंग हुआ, डिफीट हुआ. देन सेकेंड थर्ड पॉइंट विल बी फोनी वार, PHO डिवाइड फोनी वार. फोनी वार किसको बोलते हैं? फोनी वार इज द कल्ट. इसमें क्या हुआ था? When they declare war, Britain and France अपने आप को mobilize किए and there were troops were there. है ना? Britain and France had mobilized their army. They have Britain plus France have mobilized their army. They have mobilized their army and stations army at a point. ये अपने army को अपने पास रखे. इन्होंने बोले है ना, especially at the Maginot line. They have sent their army at a Maginot line, M-A-G-I-N-O-T, Maginot line पे अपने army को रख दिए. Britain and France had stationed their army at the Maginot line, especially in this region. है ना, अपने army को यहाँ रखे. Then what had happened? These people especially said that this line is especially near Denmark and Norway. है ना, ये जो है Denmark और Norway के पास है. This is near the Denmark plus Norway. So what had happened? They instructed their army that wait for the attack of Germany. Until Germany will not attack on our army, we will be wait and watch. मतलब we will wait what is happening और हम wait करेंगे. So what had happened? Equally bored. Both the party were bored for a time. मतलब ये दो पार्टी जो थी तकरीबन 4 महीने तक वेट किया. Both Germany and then army of France and Britain waited at this Maginot line in the Denmark region for about 3 to 4 months and both of them got bored. आपस में bored हो गए. So जब bored हुए, German soldiers glared back from their stupid line and some miles away. German force वापिस आ गए. And बाद में जर्मन फोर्स इसको सिटिंग बार बोले. द जर्मन पीपल कॉल इट एज अ सिटिंग बार. मतलब दीज पीपल वर वेटिंग एट ईच प्लेस. ये दोनों आर्मी आपस में दूरी पे खड़े थे और दोनों आर्मी आपस में वेट कर रहे थे हु विल अटैक फर्स्ट, हु विल अटैक फर्स्ट. ओके, एंड देन नो वार हैपेंड. 3 से 4 महीने में 1940 में द नो वार हैपेंड बिटवीन द टू कंट्री. सो एवरी न्यूज पेपर स्टार्टेड राइटिंग that this is a sitting war. ये जो है बैठा हुआ युद्ध है. And some newspaper call this war as a phony war. मानसी आसमी समझ में आया what is phony war? The army of Germany and the army of Britain and France were together at this Maginot line. They were waiting for each other who will attack first. And none of them attacked first. And then this incident in the 4 months of the 1940 is defined as a phony war. उसके बाद क्या किया? Hitler had a surprise attack, or Hitler had not attacked on this one, है ना? So Hitler had not attacked on the army of Britain and France. Instead, Hitler had a surprise attack on the other side. So Hitler has a surprise attack on the invasion of Denmark and Norway. तो डेनमार्क और नॉर्वे को हिटलर ने अटैक करके कब्जा कर लिया. सो नॉर्वे एंड डेनमार्क पर कैप्चर. ही प्लान टू बिल्ड बेस ऑन दिस वन एंड ही कैप्चर दिस प्लेस, है ना? सो वी हैव द डेनमार्क एंड नॉर्वे वाज इन्वेडेड बाय द टाइम ऑफ अप्रैल 1940. अप्रैल 1940 तक द डेनमार्क एंड नॉर्वे वाज इन्वेडेड बाय हिटलर. ही अरेंज टू बिल्ड अ बेस देयर और इन्होंने दो बात करके नॉर्वे वाज सरेंडर, है ना? सो ही हैड अटैक. So Hitler was able to attack on Denmark and Norway just after this time. Okay, then there will be an attack on Poland. Later on, Hitler will attack on Holland. Hitler will attack on Belgium in 1941. Okay, 1941 Belgium, and then by 1941 France. Okay, Mansi and Asmi. So Hitler will attack on all of these nations, attack on Holland, attack on Belgium and France. And by the time of 1941, he was able to capture France also. Matlab, by late na, the France was fully captured by Hitler. France ko hi capture kar liya. Belgium,
पोलैंड सब कैप्चर कर लिया, ठीक है। इसी में एक इंसिडेंट होता है जिसे हम डनकीर्क स्क्रिप्ट बोलते हैं एवरीवन। ब्रिटिश ने भी क्या हुआ था, ब्रिटिश आर्मी जो थी होलैंड में फंस गई थी, है ना। सो देयर आर्मी वाज अबाउट 3 लाख आर्मी, 3,38,000 आर्मी वर इन द स्टक इन दिस फाइट बिटवीन द ब्रिटेन एंड जर्मनी। उसको ब्रिटिश नेवी ने बचाया, उस इंसिडेंट को हम बोलते हैं डनकीर्क स्प्लिट इंसिडेंट, है ना। फ्रांस इसके बाद हार गया, फ्रांस फॉल इनटू द कंट्रोल ऑफ द जर्मनी, ठीक है। अब आया ब्रिटेन। नाउ इन 1940 जर्मनी हैड अटैक ऑन ब्रिटेन, पेरिस वाज कैप्चर, नाउ जर्मनी हैड बॉम्बार्डेड होल ब्रिटेन, पूरे ब्रिटेन को बॉम्बार्ड किया जर्मनी ने। आई वांट टू स्पीक वन लाइन फ्रॉम जर्मनी, देयर इज अ ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर, डू यू नो हु वाज अ ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर बाय दिस टाइम, आस्क मी मान जी, विंस्टन चर्चिल, ओके। विंस्टन चर्चिल वाज अ ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर। आई एम स्पीकिंग दिस स्टेटमेंट व्हेन जर्मनी हैड बॉम्बार्डेड होल ऑफ द ब्रिटेन, तो स्टेटमेंट दिया था, ही गिव स्पीच इन द अगस्त 1940, we shall fight on the beaches, we shall fight on the beaches, we shall fight on the landing grounds, we shall fight in the fields and the streets, we shall never surrender, ye unki statement hai. And when German air force started bombing raids in the Britain in this time, hai na, it intended to terrorize into all the surrender, they thought that they have won the battle, hai na, inko aisa laga ki inhone battle jeet liya hai. ओके, मानसी ये पॉइंट समझ में आया। सो दिस इज द वे वार स्टार्टेड, अ फोनी वार, देन अटैक्स ऑन पोलैंड, बेल्जियम, फ्रांस, द कैप्चर ऑफ डेनमार्क एंड नॉर्वे, एंड देन ब्रिटेन फाइट वाज देयर। इस जब चीजें चल रही थी, व्हेन ऑल ऑफ दिस थिंग्स वाज गोइंग ऑन, इटली अलग काम कर रहा था, है ना। वी हैव इटली, देन वी हैव जापान, दिस टू कंट्री were fighting another war, है ना, along with Germany. कैसे fight कर रहे थे? Mussolini dispatched army from the Italy to Libya, and they went to Libya and they captured Libya. Oh, Libya को capture कर लिए. Italy was able to capture Egypt also. Egypt was captured by Italy, है ना. जबकि British army ने Italy को Egypt से भगा दिया. British army was very poor, so they were able to defeat them, है ना. Then Greek people forced them. Then we have Germany capture Balkan region, Greece, Yugoslavia, Bulgaria, and all parts of North Africa. All of these countries were captured by this one. ये सब के सब capture यहाँ पे हो गया. Okay. So when all of these things were going on, जब ये सब चीजें चल रही थी, then suddenly important points happen. What will happen? Italy क्या capture कर लेगा? Let me write a point here. Italy will capture Libya, then Egypt, will go to Egypt, but Egypt में इनको प्रॉब्लम हो जाएगी, Egypt सक्सेसफुल नहीं हुआ. Later on, Britain will capture Greece, then Yugoslavia. Okay, Bulgaria, but Britain will not capture. Remember everyone, Britain will never be captured. Britain पे bombard हुआ, दूसरे देश capture कर लिया, but Britain was not captured till now. Britain ने surrender नहीं किया अपने आप को. Then what will happen in between time? Japan will fight in the Asia. Japan Asia में fight करेगा. And Japan will capture so many country, है ना? The Japanese people pushed Americans from the Pearl Harbor. Japan capture at Pearl Harbor, H-A-R-B-O-R, Pearl Harbor, by December 1941, Japan ने capture कर लिया. Then Japan people have captured Philippines. They have captured Philippines. Okay, Japan has captured Malay in Malaysia. Japan has captured Singapore. Japan has captured Burma. Later on, okay. When all of these areas were captured, Mansi, ask me, समझ में आ रहा है? जब जापान ये सब कैप्चर कर रहा है, यूएसए को प्रॉब्लम हो रही है, because Pearl Harbor
Philippines are the part of USA colony. First place. First place नहीं समझ में आया. First place पूछ रहे हो क्या है? Pearl Harbor. Are you asking this one? Pearl Harbor. Pearl Harbor क्या है? Pearl Harbor Pacific Ocean जो है ना, Pacific Ocean में एक Pacific Ocean में एक island है. Okay, मानसी. In the Pacific Ocean near to Japan. Japan के नीचे. Let me see a map. Map आपको दिख रहा है? Tell you where is the map. In these islands, ये जो map है ना मानसी, इसी map में, in these maps, in these regions, there is a writing है ना. इस map के जो regions है, इसमें जगह है Pearl Harbor इज अ प्लेस एट दिस पॉइंट. तो इस पे कब्जा कर लिया था. दिस इज अ प्लेस, दिस इज आइलैंड्स, दिस इज आइलैंड्स इन द साउथ ईस्ट एशिया वाले जो लैंड है उसमें आइलैंड है, उसको इन्होंने कब्जा कर लिया था. ठीक है, फिलीपींस इज ऑल्सो इन द साउथ ईस्ट एशिया, दैट वॉज ऑल्सो कैप्चर बाई दिस वन. सो जब फिलीपींस और जब इन सब रीजन को ये कैप्चर कर लिए, सो दिस वॉज अ प्रॉब्लम फॉर द यूएसए, है ना. यूएसए को प्रॉब्लम होना शुरू हुआ. USA was sidelined by this time, but now USA will be first facing a lot of problems. USA को बहुत problem होगा, ठीक है. बाद में Hitler ने North Africa पूरा कब्जा कर लिया, Greece कब्जा कर लिया. When all of these things were going on till 1941 only, we are in the 1941 when all of these things were captured, है ना. Why USA had problem? USA के पास problem इसलिए होगा मानसी, क्योंकि फिलीपींस एंड पियल हावर वर द इंटरेस्ट ऑफ यूएसए. यूएसए के पास बहुत ही कम कॉलोनी थी, वो फिलीपींस और पियल हावर था, समोआ आइलैंड्स था. ओके मानसी, तो मान लो आप शांत बैठे हो और आप पे अटैक कर दे, आप फाइट में नहीं हो और आप पे अटैक कर दे, तो आप गुस्सा होगे नहीं. मानसी समझ में आया वाई यूएसए हैड प्रॉब्लम विद जापान, और जर्मनी के साथ भी क्यों प्रॉब्लम होगा, बिकॉज जापान इज अलाइड ऑफ जर्मनी, है ना. तो जो जर्मनी इज अटैकिंग ऑन द शिप्स. अब यूएसए तो साइड था, बट यूएसए वाज सप्लाइंग आर्म्स टू ब्रिटेन एंड फ्रांस. यूएसए वाज सप्लाइंग मनी एंड गिविंग लोन टू यूएसए. यूएसए वाज गिविंग लोन एंड आर्म्स टू फ्रांस एंड ब्रिटेन. आर यू गेटिंग पॉइंट मानसी, दैट यूएसए को प्रॉब्लम क्यों हो रहा है? बिकॉज यूएसए इज आउट ऑफ द वार, but USA colony had been attacked by Japan. USA ships have been attacked by Germany because USA is supplying arms and money to Britain and France. ये important reason था. अभी तक USA did not enter into the World War I. मानसी got the point? समझ में आया? Why USA had the problem and why USA was out of the war? ठीक है. तो पैसे दे रहा था, तो जर्मनी बोला अच्छा उसको पैसे देते हो, मुझे नहीं दे रहे हो. ठीक है. अब यहाँ पे पॉइंट हुआ. सो व्हाट विल हैपन व्हेन ऑल ऑफ दिस थिंग्स वाज गोइंग ऑन मानसी, बीच में हिटलर के पास एक गलत फहमी आई थी. हिटलर थॉट दैट आई हैव कैप्चर्ड डेनमार्क, नॉर्वे, हॉलैंड, बेल्जियम, फ्रांस, बुल्गारिया, यूगोस्लाविया, ग्रीस, सब तो मेरे से हार ही गए हैं. ऑल द पीपल हैड बीन डिफीटेड बाय मी. सो व्हाट ही विल डू, यू नो, ही स्टार्टेड ऑपरेशन बारबारोसा. इसके बाद हिटलर ने ऑपरेशन स्टार्ट किया. दिस ऑपरेशन इज नोन एज ऑपरेशन बारबारोसा. दिस ऑपरेशन इज नोन एज ऑपरेशन बारबारोसा. इन दिस ऑपरेशन व्हाट हैड हैपेंड, हिटलर attack on Russia. In this operation on the 22 July, 22 June 1941, Hitler attacks on Russia. This is the biggest mistake of Hitler. Okay? So when Hitler thought that, अब पूछो सवाल कि हिटलर ने रसिया पे क्यों अटैक किया. मैं जवाब बताऊं क्यों अटैक किया मानसी. अच्छा आप ही बताओ, पहले सोचो क्यों अटैक किया होगा. जस्ट इमेजिन, आस्क मी एंड मानसी कैन रिप्लाई मी दैट व्हाई. आपने शुरू में सवाल पूछा था, याद है मानसी, द
that why Germany attack on Russia. Now can you answer yourself? Nahi to main bataunga. Ask me, can you tell me why Germany attacks on US, why Germany attacks on USSR? Are you there? Ask me. No. दो प्रॉब्लम है मानसी. प्रॉब्लम नंबर वन, एवरी वन वॉज डिफीटेड, तो ही वॉन्टेड टू डिफीट रसिया ऑल्सो. इनसे सब ही हार गए, यूरोप में सबसे सब हार गए थे, ब्रिटेन पे भी अटैक कर दिया था इन्होंने. सो एवरी वन वॉज डिफीटेड, सो ही वॉन्टेड टू डिफीट रसिया ऑल्सो, पहली बात. दूसरी बात, ही हेट्स रशियंस. रेसिज्म के तौर पर हिटलर हेट्स रशियन, है ना. बट रसिया वॉज हिज फ्रेंड, वो उससे मतलब नहीं है. रसिया दोस्त तो सिर्फ 1939 में बना है ना मानसी. रसिया वाज ओनली फ्रेंड अलाई इन द 1939. बिफोर दैट डू यू रिमेम्बर स्पेनिश सिविल वार, रसिया वाज अपोजिट ऑफ जर्मनी, याद है स्पेनिश सिविल वार में. एंड रशियंस वर द कम्युनिस्ट एंड हिटलर इज अ फासिस्ट. तो पहली पॉइंट है, ही हैज डिफीटेड एवरी वन. सेकेंड पॉइंट, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस है. And third point, that he wanted to capture whole Russia. उसको बहुत पहले से ही एम्बिशन था कि पूरे ईस्टर्न पार्ट जितना भी वर्ल्ड है ना सबको मैं कब्जा करूंगा और एक बहुत बड़ा एम्पायर बनाऊंगा. He had a ambitions from his beginning time. जब वो राजा बना, जब वो when he became the Führer, he had that ambitions. That is why he thought that he will defeat Russia. उनको ऐसा लगा कि he will defeat Russia. So why he hate Russians? He hate Russians because the Russians were because of the communism. Russia को help किया communism की वजह से, क्योंकि Russia is not a communism का idea था, property ownership की जो बात थी, because he was supporting the fascist idea. Main hating point था communism. दूसरी point था the relationship of Jews. Russia में Jews की संख्या ज़्यादा थी. The number of the Jews were large in Russia in the eastern side. तो Jews के वजह से वो Russia को hate करते थे. That is why he decided to attack on Russia. So, three, four reasons. पहला, he defeated everyone. Second, he wanted to capture Russia. Third, ideological differences. Fourth, Jewish differences. है ना? These are the major differences between Germany and Russia. That is why Hitler attacks on Russia. Hitler ने Russia पे attack किया by the time of June 1941. जैसे ही attack होगा, इन दिस अटैक तीन तरह से वार हुई, है ना. इस अटैक में देयर वर थ्री टाइप्स ऑफ वार. दे हैड 5 billion आर्मी, है ना. इनकी आर्मी को नाम था, रशिया की आर्मी का नाम था रेड आर्मी. एंड रेड आर्मी दे हैड 5 million आर्मी. जस्ट इमेजिन, इनके पास 50 million आर्मी थी, मतलब 50 लाख आर्मी थी, 5 million आर्मी थी. और फाइट हैपेंड थ्री थ्रू थाइस. इन्होंने तीन तरह से अटैक किया. अटैक वाज थ्री साइड. अटैक वन, इट इज जर्मनी. Attack one happened, attack two, attack three. So attack was done through the three sides. Okay, let me see in the map. The attack will happen from the three sides. Hana. You can see this one, that how Germany attacks Russia. So one attack was through the Leningrad, as attack hua. The second is through the Moscow, and third is through the Stalingrad. The attack was done on Russia through these routes. In this attack, they thought that they will win it. Russia allowed them to come into the region. Russia ne unko aram se aane diya. This is the way. Russian leaders allowed them to enter into the zone. You know, zone mein aram se enter kiya. Russian army got back. Russian army wapis chale gaye. And the Russian army hide in this place. In sab jagah mein Russian army hide kar gaye. And German army thought that they are winning over Russia. And Russian army had to hide themselves. अपने आप को छुपा लिए, because that was the month of cold. These all land are the ice land. सबके सब ice land है. The foods are not available. समझ में आ रहा है मानसी? इन सब region में न तो खाने का चीज है, न कपड़े अच्छे हैं, बहुत ठंडा है. यहाँ पे देर बाजा 38 डिग्री सेल्सियस माइनस टेम्परेचर वाज देयर इन द मंथ ऑफ नवंबर एंड दिसंबर. मानसी, अटैक कब हुआ है? अटैक हुआ है, द अटैक हैपेंड इन द मंथ ऑफ जून.
है ना, जून में अटैक हुआ. एंड देन दीज पीपल, लेट मी टेल, ओके मैं फिर से रिपीट करना है. सो दीज पीपल हैड अटैक, जैसे ही अटैक किए, व्हेन दे अटैक द रशियंस पीपल गॉट बैक, अपने आप को वापस कर लिए, दे अलाउड टू इंटर जर्मन्स इन टू द रशियन लैंड. एंड दीज पीपल हाइड हेयर एंड देयर, ये लोग आपस में छुप गए. दीज पीपल हाइड देमसेल्फ हेयर एंड देयर, दे अटैक इन द मंथ ऑफ जून, और इन्होंने पूरे ईस्टर्न पार्ट रशिया को कब्जा कर लिया. जर्मनी हैड कैप्चर ईस्टर्न पार्ट ऑफ होल रशिया. देन व्हाट हैड हैपेंड बाय दिस टाइम, द मंथ ऑफ नवंबर केम. इन द मंथ ऑफ नवंबर देयर आर अबाउट 38 डिग्री सेल्सियस माइनस टेम्परेचर इन द रशिया. 38 डिग्री माइनस टेम्परेचर रेड आर्मी से, मैं बोलूं रेड आर्मी इनकी थी, रेड आर्मी बहुत पावरफुल आर्मी होती है, ठीक है, 50 लाख आर्मी इनके पास थी. लेकिन जैसे ही जर्मनी ने अटैक किया, वो अपने आप को साइडलाइन हो गया. दे डिड नॉट फॉट बैटल, उन्होंने बैटल नहीं लड़ाई लड़ी. उनमें बहुत सारे लोग मारे भी गए, बट दे देमसेल्फ हाइड देमसेल्फ. ओके, देन व्हाट विल हैपन, देन व्हाट विल हैपन, जर्मनी अटैक्स ऑन रशिया थ्रू लेनिनग्राड, मॉस्को एंड स्टालिनग्राड. तीन जगह से उन पर अटैक करेगा. दे विल अटैक लाइक दिस वन. सो व्हेन दे विल अटैक लाइक दिस वन, they will capture them, ye log attack karenge, they will capture them and they will capture these own region, they will hide here like this one. These people will hide themselves, ye aapas mein hide kar lenge, hide here and there. Now the month of November came, when there was a huge cold. These German people had no experience of fighting in the huge cold, because German is not so much आइसलैंड, वहां पे उतनी बर्फ नहीं होती है जितनी रशिया में होती है. तो दीज पीपल हैड नो दैट क्वालिटी ऑफ क्लोथ, इतनी अच्छी क्वालिटी की क्लोथ नहीं थी इनके पास. देयर फूड रिसोर्सेज हैड बीन फिनिश्ड, बिकॉज ईस्टर्न पार्ट ऑफ रशिया में खेती नहीं होती है, उस समय कोई अनाज ही नहीं था जो कैप्चर करते. द पॉपुलेशन आर नॉट लिविंग, दे हैड नो नॉलेज ऑफ द एरिया, रोड की नॉलेज नहीं है. तो जैसी क्या हुआ, when these people were there at this site, when the German people went at this site, जब ये अंदर चले गए, जब इनके पास resources नहीं था, when German had no resources, German had no clothes, German had no nothing to food, their morality was down. What happened? Russians ने अब attack किया. Russians came out in the month of cold. They attacked and they had neutralized. उन्होंने रशियंस ने उनके आर्मी को, जर्मनी के आर्मी को न्यूट्रलाइज कर दिया. They have attacked and then Germany was defeated. है ना, Germany was defeated after this one. इनको they have defeated in the first instance. तो पहले instance में Germany had defeated them. पहले इनको हराया, ठीक है. This incident happened by this time. मानसी incident समझ में आया? How Germany was defeated? It is because of the war tactics. War tactics dwara, in the month of winter, Germany was defeated by the Russians. Now USA will enter into the war. Kyunki Russia kiske side lega? Russia will be a friend of Britain and France. Do you know na? What will happen? Since Germany attacks on Russia, Russia will become the ally of Britain and France. Jaise Britain France tha ally hoga, जापान यूएसए पे कैप्चर करेगा यूएसए के पीएल हावर और फिलीपींस को. यूएसए इन दिस इज 1941 मानसी, 1941. सो इन 1941 रशिया विल बी अ फ्रेंड एंड अलाई ऑफ ब्रिटेन एंड फ्रांस. यूएसए इंटर्स इनटू द वार, यूएसए इंटर्स इनटू दिस वार. यूएसए इस वार में इंटर करेगा एंड देन द एथ विल बी साइन एंड यूएसए विल बी एबल टू डिफीट देम, है ना. तो ये जैसे ही वार में आया, आपको पता है ना जापान ने जितने भी चीज कैप्चर किया था. सो व्हाट विल हैपन, अमेरिकन नेवल बेस विल गो इन द हवाई आइलैंड. हवाई आइलैंड इज इन द पैसिफिक ओशन में, जापान के नीचे है हवाई आइलैंड. सो दिस जापानीज आर्मी अटैक ऑन पीएल हावर, और पीएल हावर इज इन द हवाई आइलैंड. हवाई आइलैंड इज इन द पैसिफिक ओशन. जापान गॉट कंट्रोल ऑफ पैसिफिक रीजन, दे कैप्चर मेनी टेरिटरीज. इन्होंने याद है ना सब कुछ कैप्चर कर लिया. So what will happen, once USA enter into the war against Japan, USA did not attack on Germany, USA declared war on Japan. And now since Japan was an ally of Germany,
जर्मनी डिक्लेयर्स वार्स ऑन यूएसए, यूएसए पे वार डिक्लेयर किया। इसके बाद सो मेनी बैटल विल फाइट बिटवीन देम, है ना, मान से इन लोगों में बैटल्स होगा, और बैटल ऑफ मिडवे, बैटल ऑफ स्टालिनगर्ड, है ना, देन बैटल ऑफ दिस वन, ये सारे बैटल्स होंगे, और इन सब बैटल में दिस ऑल पीपल विल बी डिफीटेड। इट इज करके एज सून एज यूएसए बिकम द फ्रेंड ऑफ जर्मनी, यूएसए बिकेम द फ्रेंड ऑफ ब्रिटेन, फ्रांस एंड रशिया, दिस ऑल होल कंट्री विल न्यूट्रलाइज देम वन बाई वन, इन सबको एक एक करके न्यूट्रलाइज करेगा। सबसे पहले दे विल न्यूट्रलाइज इटली, फर्स्ट ऑफ ऑल दे विल न्यूट्रलाइज इटली बाई 1941-1943। What will happen? We were here. So what will happen? Once they will happen, they will neutralize Italy. तो सबसे पहले neutralize करने में जो चीज आएगा, Italy will be neutralized. Italy is neutralized by 1943. क्या होगा? In 1943, what will happen? When they will be, Italy will be defeated, especially some of the regions, what will happen? The King Victor Emmanuel III of Italy had dismissed Mussolini from the power. You know, na, Mussolini was just a prime minister. He was removed from the power and Italy had surrendered. Italy ne surrender kar diya 1943. But in logon ne nahi surrender kiya, theek hai? Then Operation Overlord was brought, or in Lombardy was captured, aur bahut sare baad mein in the 1942 invasion of Germany happened and the battle of Buzz happened, and that battle of Buzz Germany had been defeated, hai na, so Hitler Germany had been defeated by Russia. Russian army reached Berlin pahunche, Hitler had done suicide, Hitler apne aap ko suicide kar liya, because he don't want to be captured by Russians, he knew what will happen to Russia. Russian army has captured Hitler's army and they had to tell on the radio that Hitler is a sin. Hitler ne pure desh ko manipulate karke rakha hai, and Hitler had suicide himself, and then Russians had captured Germany. Germany was captured and then Germany was neutralized. Then the matter was Japan. Do you know what happened, Mansi? By this time Russia had captured Manchuria. So do you remember Manchuria was captured by Japan? So Russia had captured Manchuria from Japan, और जापान में मंचूरिया में क्या किया, he had appointed Mao's army there. Mao के जितने भी आदमी थे उनको मंचूरिया में अपॉइंट कर दिया। Russia was becoming more and more powerful because it has defeated Germany and it has captured Manchuria also. एक बात था, दूसरी बात था, जापान was not ready to surrender. Later on जापान बोला मैं सरेंडर करने को तैयार हूँ, but since USA wanted to be more and more powerful, USA attacked on Japan aur bombard gira diya, hai na, on 6th August USA dropped an automatic bomb on Hiroshima, and on the 9th of August automatic bomb on the Nagasaki. In the Hiroshima 84,000 people were killed and in Nagasaki 40,000 people were killed. It kyun bomb giraya tha? Do you know, Mansi and Asmi, this bombing was not necessary. Japan was ready to surrender. But the problem was that अगर बॉम्ब नहीं गिरा था तो रशिया could have been more powerful. रशिया जापान पे अटैक करता और रशिया जापान को कैप्चर कर लेता, और जितनी लंबी फाइट चलती उतनी लंबी यूएसए का लॉस था, मानसी क्यों लॉस था, जितनी लंबी लड़ाई चलती उतनी लंबी फायदा यूएसएसआर को होता, बिकॉज यूएसएसआर वाज बिकमिंग मोर एंड मोर पावरफुल, इसलिए चाहता था जो फाइट है जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए, ताकि यूएसएसआर कुड नॉट बी more and more powerful. That is why bombarded happened. Mansi, a point samajh mein aaya mera last wala point? Germany capture aur ye bomb kyon giraya? Agar bomb nahi girata to USA zyada USSR could have been more and more powerful. Okay, to Mansi jo world war ke baad jo treaty hua उसको आप देख लेना, वर्ल्ड वार के रिजल्ट आप लोग पढ़ना, और जो है इसमें जो क्वेश्चंस आंसर जो पूछे गए हैं, द क्वेश्चन आंसर हैव बीन इंक्लूडेड ऑन द नोट्स में इंक्लूड किया गया है मानसी, तो वर्ल्ड वार टू पे क्वेश्चंस बहुत कम आए हैं, दो क्वेश्चन ही आए हैं। यू सी टुमारो वी विल डिस्कस क्वेश्चन ऑन वर्ल्ड वार टू, एंड देन वी विल डिस्कस न्यू चैप्टर दैट इज द वर्ल्ड आफ्टर वर्ल्ड वार टू, है ना, चैप्टर 8 जो है वो हम कल करेंगे, वी विल स्टार्ट चैप्टर 8 टुमारो, वर्ल्ड आफ्टर वर्ल्ड वार टू, ओके मानसी। So I hope you understood this topic today. Jo bhi problem ho, note it down.
and then we will meet and then we'll discuss on the next class. Okay. All right. We'll see you tomorrow. Bye, Mansi and Asmi. Bye bye.